treatments. Ashtanga Chikitsa can also be used as a preventive method so that you keep your internal organs functioning at their optimum levels. Now, I'd like to introduce you all to Swami Raj Vibhuji, a rare Kumbhak yogi. Swami Raj Vibhuji has been transforming lives of thousands of people who have not found any relief even after years of using allopathic medicine. He has taken people out of chronic diseases like thyroid, BP, heart, diabetes, and even life-threatening diseases like cancer. At Avisa Healing and Fitness, we are reviving Ashtang Chikitsa to address the structural issues of a human being. So when we say structure of the human body, the musculoskeletal system is one of them. How the structure of the human body can function in its best possible way, that's our purpose at Avisa Healing and Fitness, a profound way of addressing the aspects of a human body. Who is this webinar for? For people who are tired of temporary treatments and are looking for a natural and permanent solution. For people who want to take charge of their health in their own hands and are willing to work on themselves to come out of their health problems. Can we please have some silence? Ashwini, can you please ensure that everybody is muted? Reverse neuromusculoskeletal problems with Ashtang Chikitsa, freedom from pain and medicine. Swamiji will be talking about the Asht Sharir, Shrishti Sharir, Garbha Sharir, Dosha Sharir, Marva Sharir, Pramana Sharir, Sankhya Sharir, Prakriti Sharir, and the Vikriti Sharir. So when we talk about the neuromuscular health issues, we are mainly concerned about the Prakriti and the Vikriti Sharir. Prakriti, yani ki, regeneration factor, and Vikriti is exactly the opposite degenerative factor of the body. So hota kya hai, jab imbalances hoti hai between the regeneration and the degeneration, what surfaces is the pain, inflammation, immobility, etc. So Ashtang Chikitsa can heal. These are one of the commonest problems that we see every week among the participants in various age groups. Knee pain, lower back pain, hip issues, pain in the leg, drop foot, spine-related issues, slip disc, disc bulge, weak spine, spondylitis, frozen shoulder, drooping shoulder, tennis elbow, rheumatoid, arthritis, osteoarthritis, osteoporosis, dislocation, neuropathy or the nerve issue. Ashtang Chikitsa can further heal some very, very chronic diseases jo aaj ke time mein bahut paya ja raha hai. Some of y'all can also relate to some of these diseases. Muscular dystrophy, multiple sclerosis, TMJ disorder, varicose veins, psoriatic arthritis, Ehlers-Danlos syndrome, spinal stenosis, myasthenia gravis, Bell's palsy, cervical spondylosis, carpal tunnel syndrome, ataxia, Guillain-Barré syndrome, AVN, Alzheimer's disease or dementia, glaucoma, vertigo, ankylosing spondylitis. Let's hear from Swami Raj Vibhuji. Please pay attention to what he has to say about the human body and the diseases, because you will not find this information anywhere else. कृपया ध्यान दें कि स्वामी राज विभूजी अपने वीडियो के द्वारा हमें क्या बताना चाहते, क्योंकि आपको ये इंफॉर्मेशन कहीं नहीं मिलेगा. Through his knowledge, thousands of people suffering from chronic ailments have transformed their lives completely. It can change yours also. Thank you so much for listening to me patiently. So there was a little noise at the background. So kindly understand ki ye jo aspect aap sunne wale hai, ye shayad aapko kahin bhi Google mein nahi milne wala, kidhar bhi social media mein aapko nahi milne wala. It's about your own human system. So kindly give ear to it with 100% attention, without any disturbance from pets
or children or anything else. So I would just tell you how we are going to proceed in the webinar. After this, you're going to see the recorded video of Swamiji explaining how the human system works or kaise hum log change kar sakte hain apna khud ka problem or reverse kar sakte hain. After that, I will be sharing the online program details. Phir, there will be somebody live who's been a participant of Ashtang Chikitsa. Last but not the least, Swamiji himself will be live. So quickly likh dale aapke problems along with your name and number. I myself will be taking up the questions in the limited time, whatever is possible. Over to Ashwini to share the video. Namaste. So let's start. Neuromusculoskeletal problem. We are talking about neuromusculoskeletal problem. आपके शरीर में हड्डियों का, मांसपेशियों का और नसों का जो गठजोड़ होता है, they actually create every movement in your body. आपके शरीर में वही movement create करना है. So I'll take one example and let's go ahead understanding why problem happens and what is the solution. मैं एक एग्जांपल से शुरू करूंगा और उसको लेके हम समझेंगे. सो सपोज व्हाट इज द मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. सबसे कॉमन प्रॉब्लम क्या है आज के समय? नी पेन. लेट्स टेक नी पेन एज एन एग्जांपल एंड अंडरस्टैंड व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट. हम बात क्या कर रहे हैं उसके बारे में नी पेन से स्टार्ट करते हैं, राइट? सो सम पर्सन हु गॉट एन इंजरी इन वन ऑफ द नीज विल गेट अ नी प्रॉब्लम इन दैट लेग, है कि नहीं? अगर एक नी इंजरी किसी का हो जाता है तो वो उस घुटने में उसको परेशानी होगी. और अ स्पोर्ट्स पर्सन हु हैज समहाउ डैमेज वन नी, एक अगर घुटने को किसी तरीके से एक स्पोर्ट्स के पर्सन ने, एक बंदे ने अगर डैमेज कर दिया है तो वहां पे प्रॉब्लम आएगी. बट दैट इज लोकलाइज प्रॉब्लम. डज एवरीबडी हैज डैमेज देयर नीज? क्या सभी ने अपना नी डैमेज कर दिया? No. People are still getting into problem. Then, when you go to the doctor with your knee problem, जब आप एक डॉक्टर के पास जाते हैं अपने घुटने की प्रॉब्लम लेके, and the most common thing that you hear is degeneration in the joint. जो सबसे कॉमन चीज है, जो सबसे पहले डॉक्टर बोलता है, वो तो आपके घुटने घिस गए हैं, isn't it? Degeneration. So, the next thing can be degeneration. यानी कि आपके नी घुटने में जो कार्टिलेज था वो बन नहीं रहा, वो घिस रहा है, वो प्रॉपरली बन नहीं रहा. उसको बनना भी चाहिए था, रीजनरेशन भी होना चाहिए. रीजनरेशन इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ दिस ह्यूमन सिस्टम, बट रीजनरेशन इज नॉट हैपनिंग प्रॉपरली, डीजनरेशन इज हैपनिंग. दूसरा कारण हो गया. नाउ सम पर्सन गोज टू अ डॉक्टर विथ अ सोलोन नी, इन्फ्लेमेशन इन द नी, लालीपना है उसके घुटने में, इंफ्लेमेशन है, सूजन है. द डॉक्टर विल स्टिल से देयर इज अ लोकलाइज्ड प्रॉब्लम एट द नी. वो करेगा एक्सरे करा लो, वो कहेगा जाके स्कैन करा लो, सीटी स्कैन करा लो, एंड ही वुड ट्राई टू सी द प्रॉब्लम देयर इटसेल्फ. वहीं पे वो प्रॉब्लम ढूंढने की कोशिश करेगा और सोल्यूशन ढूंढने की कोशिश करेगा. बट डू यू नो व्हाई इंफ्लेमेशन हैपन इन योर बॉडी? Why inflammation क्यों होता है, सूजन क्यों आ जाती है आपके जोड़ों पे? शायद आपका लिवर ठीक नहीं है. इफ योर लिवर गेट्स इंपैक्टेड देर विल बी इन्फ्लेमेशन इन द बॉडी. इफ योर डाइजेशन इज नॉट प्रॉपर देर विल बी इन्फ्लेमेशन इन द बॉडी. थर्ड थिंग, इफ देर इज एन इंक्रीज यूरिक एसिड इन योर बॉडी, योर किडनी इज नॉट फंक्शनिंग प्रॉपरली, देन ऑल्सो देर विल बी इन्फ्लेमेशन. So, क्या इसका रीजन ढूंढा गया आपके लिए व्हाई दिस इन्फ्लेमेशन इज हैपनिंग? नो. सो इवन इफ यू गो फॉर अ लिवर टेस्ट, लिवर विल नॉट शो एनी साइन ऑफ डैमेज टिल इट गेट्स डैमेज टू 95%.
95% जब तक लिवर का डैमेज नहीं होगा तब तक लिवर के टेस्ट में कुछ भी नहीं आने वाला. सो योर प्रॉब्लम विल रिमेन अनडायग्नोस्ड. यूजुअली दिस डायग्नोसिस आर नॉट डन. तो इन्फ्लेमेशन क्यों है यहां पे आपके जॉइंट में? प्रॉब्लम क्यों? बिकॉज देयर इज अ लिवर प्रॉब्लम, बिकॉज देयर इज अ किडनी प्रॉब्लम, बिकॉज देयर इज एन इश्यू विथ डाइजेशन. नाउ रचना जी सेड आफ्टर मेनोपॉज ऑस्टियोपोरोसिस ऑस्टियोआर्थराइटिस इज वेरी कॉमन. यस, व्हाट डज इट मीन ऑल्सो? आपका घुटना क्या दर्द क्या रीजन क्या हो सकता है? हार्मोन इम्बैलेंस, इज इट? अनदर रीजन इज हार्मोन इम्बैलेंस. हार्मोन इम्बैलेंस होगा तब भी आपके घुटने में दर्द आएगा, कमर में दर्द आएगा, लोअर बैक पेन एंड योर नी पेन कैन हैपन. सो व्हाट आर यू डूइंग टू बैलेंस योर हार्मोन्स? देयर इज नो वे, कोई तरीका नहीं है. नाउ द ऑस्टियोपोरोसिस हैज हैपेंड, हड्डियां अगर ब्रिटल हो गई, कमजोर हो गई हैं, पोरस हो गई हैं, बहुत जल्दी टूटने की आशंका रहती है इसके अंदर. इफ दे हैव बिकम ब्रिटल बाय कैल्शियम, हाउ मेनी पीपल हैव कम आउट ऑफ ऑस्टियोपोरोसिस बाय टेकिंग कैल्शियम? नॉट इवन अ सिंगल एग्जांपल, एक भी एग्जांपल नहीं है. रादर डू यू नो इफ यू टेक लॉन्ग टर्म कैल्शियम द चांसेस ऑफ ब्रेस्ट कैंसर विल इंक्रीज बाय 200%. So, I'm just trying to tell you, don't see problem as a localized deficiency or disalignment or some kind of a breakdown at a localized position. The discrepancy at a localized position is not the only way to look at a problem. It can happen due to many reasons. So, what we are talking about is, there are 8 major factors. 8 karan hain. Because of which one problem happens, जिसकी वजह से एक problem आती है. So if you really want to come out of problem, then you will have to work upon these 8 factors. 8 कारणों पे काम करना पड़ेगा. This is Ashtanga चिकित्सा. Now in the last 50 years, पिछले 50 साल 100 साल तक का आप ले जा सकते हैं. There is example for that. Nobody has come out of their issues. घुटने आज तक किसी के ठीक नहीं हुए ना. Nobody has come out of their knee problem. ज्यादा से ज्यादा टू द एक्सट्रीम व्हाट द डॉक्टर विल से, डू अ नी रिप्लेसमेंट, अपने घुटने बदलवा लीजिए. सो व्हाट डज इट मीन? इट कैन नॉट बी ट्रीटेड अकॉर्डिंग टू द मॉडर्न ट्रीटमेंट. इट कैन नॉट बी ट्रीटेड, ये ठीक हो ही नहीं सकता. सो आई वुड टेल यू टू रिमेंबर योर ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर. अपने दादा दादी नाना नानी को याद करें सर, क्या उनको इतनी एज में प्रॉब्लम थी? डिड दे हैव प्रॉब्लम एट दिस एज? नो. So why deterioration or the problem was not happening at that time to this scale? इस स्केल में उस समय प्रॉब्लम हो ही नहीं रही थी. आज क्यों हो रही है? Because the system has gone weak and we are not doing anything on this human body to strengthen it. इसको मजबूत करने के लिए, strong करने के लिए हम कोई काम नहीं कर रहे. So let's start Ashtanga चिकित्सा. The first thing, when I'm talking about sharira, the word sharira means body and mind both. जब मैं आपको बोलूंगा शरीर, इसका मतलब body as well as mind. Because in कुंभक पद्धति, in कुंभक कलाचार और आयुर्वेद कलाचार, in योगा कलाचार, there is nothing called as mind separately. It's always शरीर. Both body and mind complex is called as शरीर. मैं एक एग्जांपल दूं आपको. लेट्स टेक एग्जांपल, ओपन योर माउथ एंड ट्राई टू थिंक. अपना मुंह खोलिए और सोचने की कोशिश कीजिए. ओपन योर माउथ एंड ट्राई टू थिंक. ओह, इट बिकम्स डिफिकल्ट. 50 किताबें पढ़ लीजिए, दिमाग को रोकने का कोई तरीका नहीं मिलेगा. एंड जस्ट अ लिटिल बिट इफ यू नो हाउ इट वर्क्स, ये काम कैसे करता है, अगर ये आपको मालूम चल गया तो एकदम से पकड़ लेते हैं. यू जस्ट कैच इट देन एंड देयर. तो मुंह खोल के आप सोच नहीं पा रहे. सो इज योर एक्शन एंड योर माइंड डिफरेंट? इज योर बॉडी एंड माइंड डिफरेंट? नो, इट इज नॉट डिफरेंट. ये अलग है. सो योर बॉडी एंड माइंड कॉम्प्लेक्स कॉन्स्टेंटली स्ट्राइव्स टू लिव. ये आपका शरीर हमेशा एक जद्दोजहद में रहता है जिंदा रहने के. हाँ या ना? सो देयर इज समथिंग कॉल्ड एज प्रकृति, न्यू सेल्यूलर फॉर्मेशन.
नए नए सेल्स और टिश्यूज आपके शरीर में बनते हैं. एंड दे देर इज अनदर एस्पेक्ट कॉल्ड विकृति. लॉट ऑफ सेल्स विच हैज एज्ड दे डाई. बहुत सारे ऐसे सेल्स और टिश्यू जो आपके शरीर में काम नहीं कर पा रहे ठीक से वो खत्म हो जाते हैं. आफ्टर अ सर्टन टाइम पीरियड सर्टन एज दे वेयर ऑफ. दिस इज वेयरिंग ऑफ इज कॉल्ड एज विकृति एंड प्रोडक्शन इज कॉल्ड एज प्रकृति. राइट. ये दो चीज हमेशा चल रही है. देर हैज टू बी अ बैलेंस ऑफ दीज टू थिंग्स मैन्युफैक्चरिंग एंड रिलीज. ये दो चीजें हमेशा बैलेंस में होना चाहिए. Now, I'm giving you another example. We will take examples so that you understand what I'm saying. बहुत सारे example लेंगे समझने के लिए कि हम क्या बोल रहे हैं. ये these are things you know already, but you are not paying attention to your body. आप ये चीज जानते ही हैं मगर वहां पर ध्यान नहीं जा रहा आपको. So when there is a polluted area, you enter a polluted area. एक बहुत ही प्रदूषित जगह पे आप जाते हैं. If you watch your breath, अगर अपनी सांसों को जरा ध्यान दे सांसों पे, what happens more, inhalation or exhalation? जरा सोचिए, please think about it, because your body is the primary responsibility. क्या करते हैं आप? ज्यादा inhale करते हैं, ज्यादा exhale करते हैं, ज्यादा सांस लेते हैं, छोड़ते हैं, ज्यादा छोड़ते हैं आप, लेना नहीं चाहते आप. Your body doesn't want to. अगर धुआं कहीं भरा है तो आप देखेंगे आपकी सांस रुक जाती है. You don't take in. You try to exhale more. If you get tired, अगर आप थक जाते हैं, what is tiredness? थकना क्या हुआ? Lot of toxins in the body, isn't it? What do? You do long exhalation. This is what you do. You do long exhalation, less inhalation. Now, for holidays, if you go to a hill station, अगर holiday के लिए आप hill station में गए, what happens more, inhalation or exhalation? If you observe, you inhale more. जब भी आपके शरीर में सही सिचुएशन मिलती है, if there is a right situation, your body wants to manufacture more, it inhales more. When there is a bad situation, your body wants to throw out more. आपका शरीर चीजें बाहर निकालना चाहता है, more exhalation. So how is your environment, nearby environment? आपने आसपास के वातावरण का क्या हाल किया? आपने नहीं, मैं तो कहूंगा सभी ह्यूमैनिटी. I'm just talking about humanity. I'm just saying it in that way. हमने क्या किया वातावरण का? खराब कर दिया. Do you think your body wants to inhale more or exhale more? It wants to inhale less and exhale more. So is construction happening more or destruction happening more? Lot of destruction, no construction. So आपके घुटने घिसेंगे कि नहीं घिसेंगे? बन तो रहे नहीं, आपने सिचुएशन नहीं छोड़ी. What kind of food you are eating? भोजन कैसा करना चाह रहे हैं? Genetically modified food, isn't it? Your body doesn't want to take it. लेना नहीं चाहता, कभी कभी उल्टी कर देता है, बाहर निकाल देता. Your body pukes it out also sometimes. वो बाहर निकालना चाहता, it doesn't want to take in. So regeneration will happen more or degeneration will happen more? Degeneration will happen more and correlated with the situation. इसीलिए आपके joints घिस रहे हैं, उनमें दर्द आ रहा है. Regeneration नहीं हो रहा, नई चीजें नहीं बन रही, घिसे जा रहे हैं. So there is an imbalance of prakriti and vikriti. इसका balance होना चाहिए था मगर ये balance नहीं हो पा रहा है. So ये दो का अगर आप balance नहीं बनाएंगे, there is no chance of recovery. So what are you doing to create a balance of these two things? You are not doing anything. तो आप ना treatment करेंगे नहीं तो होगा कैसे? First of all, so this is the first thing that we need to get to, a balance of prakriti and vikriti, a balance of regeneration and degeneration, and there is a method to do it. इसका एक तरीका है करने का. अगर आप अपने आप को बचाना चाहते हैं, what do? Somebody is hitting you, कोई आपको मार रहा है, you feel डैमेज ना, यू थिंक देर विल बी अ डैमेज. व्हाट डू यू डू? क्या करते हैं आप? सांस रोक के टाइट कर लेते हैं अपने आप को. यू होल्ड योर ब्रेथ एंड टेंस योर बॉडी, इजंट इट? यस और नो? आप जानते हैं इस बात को, ऐसा नहीं है. व्हाट एवर आई एम सेइंग, यू नो इट ऑलरेडी. तो आप सांस रोक के बचाते हैं ना. अगर हॉरर मूवी देख रहे हैं, इफ यू आर वॉचिंग अ हॉरर मूवी,
देर आर सर्टेन सीन्स दैट यू डोंट वॉन्ट टू वॉच, देखना नहीं चाहते ना, हाथ रख लेते हैं आंखों पे. एक बच्चे को देखो, सी अ किड, द किड विल क्लोज द आईज. सो यू होल्ड योर सेंसेस ऑल्सो टू प्रोटेक्ट योर सेल्फ, अपने आप को बचाने के लिए अपनी दृष्टि को. कहीं पे खराब स्मेल आया तो आप रोक लेते हैं ना सांस, यू होल्ड योर ब्रेथ. इफ देयर इज अ बैड साउंड यू क्लोज योर ईयर्स, आप नहीं सुनना चाहते इसको, यू होल्ड योर सेंसेस. सो होल्डिंग योर ब्रेथ, होल्डिंग योर सेंसेस इज कॉल्ड एज कुंभक. इसको नाम दे रहे हैं हम. सो इट इज नॉट जस्ट ब्रेथ होल्ड, इट इज द होल्ड ऑफ सेंसेस ऑल्सो. आपकी पंच तन्मात्राएं जो है, शब्द स्पर्श रूप रस गंध, ऑल द फाइव सेंसेस, यू होल्ड द सेंसेस टू प्रोटेक्ट योरसेल्फ. सो देयर इज अ वे ऑफ क्रिएटिंग मोर प्रकृति एंड बैलेंस आउट द विकृति. यू कांट स्टॉप विकृति. देखियो, देखिए, आप डिजेनरेशन स्टॉप नहीं कर सकते, दिस इज अ नेचुरल प्रोसेस ऑफ लाइफ. यू विल एज, बट यू मस्ट एज ग्रेसफुली. ठीक है, तो हाउ टू बैलेंस विकृति? There is a method to balance vikriti. Ashtang Chikitsa will give you that method to enhance prakriti and balance the vikriti. So then, next thing, when there is a regeneration, koi nayi cheez paida ho rahi hai, so it will expand, isn't it? Wo phailega. Ek shishu itna chota sa paida hota hai. There is a little infant which gets born, and then the infant expands, isn't it? This expansion factor is called as samkhya. The real word for expansion is samkhya or proportionate expansion. This is called as proportionate expansion. Sahi tarike se santulit vistar. Isko kya kahenge? Santulit vistar. Suppose your one hand becomes long, the other hand remains short. Ek haath lamba ho gaya, ek haath chota reh gaya. Will you get joint problem in one of the shoulders? आपको एक shoulder में joint problem आएगी ना? So if you have one leg a little longer than the other leg, एक पाँव ज़्यादा लंबा है, दूसरा पाँव थोड़ा छोटा है, so you'll get knee pain in one leg. आपके एक पाँव में knee pain होगा. You'll get hip pain at one side of the hip. If your body is not aligned, the right side and the left side is not aligned, you will get a problem, neuromusculoskeletal problem. Agar aapki ek muscles khich gaye because of uneven expansion, skin dheeli ho jati hai na, skin becomes flabby when there is an uneven expansion, you get stretch marks, isn't it? You know what is stretch mark? You get stretch mark because there is an uneven expansion. असंतुलित विस्तार अगर होता है तो भी आपकी बॉडी में प्रॉब्लम आ सकती है, एट मसल्स, एट जॉइंट्स. आपकी मांसपेशियों में प्रॉब्लम आ सकती है, मांसपेशियां फट सकती है, आपके जॉइंट में प्रॉब्लम आ सकती है ना, वहां पे. सो डिस अलाइनमेंट, इफ यू सी एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम, मोस्ट ऑफ द पीपल डू नॉट इवन वॉक स्ट्रेट. The way we are sitting, the way we are living our life, we don't even sit straight. Kitne log seedha baithte hain? You always take a backrest, isn't it? So there is always, there will be, if you don't use your body proportionately, there will be disalignment. Aur aapki joint problem disalignment ki wajah se bhi ho sakti hai. There are three basic disalignment that happens in the body. Teen basic disalignment hai. Nabhi, your navel can get disaligned. We call it dharan. Your chest can get disaligned. Aapki chhati disaligned ho sakti hai. That part is called as kaudi. And your legs can get disaligned. Aapke jaanghe disaligned ho sakti hai. That is called as nale in the local terminology. Nabhi, kaudi, nale. Now, if your nabhi, if your navel get disaligned, you'll get into digestive issue, metabolic issue. Aajkal diabetes bahut ho raha na? Aajkal diabetes bahut ho raha. Do you know one of the reason of diabetes is disalignment of the navel? But nobody is correcting it. If you have asthma or allergies, respiratory disease, corona is also a respiratory thing. People's respiratory capacity is going down because of the disalignment of kaudi. Or the chest factor and the disalignment of the
thighs or the legs will get you into hip problem, knee problem, ankle problem, sciatica, those kind of things. So what are you doing to balance it? आप क्या कर रहे हैं इसको बैलेंस करने के लिए? तो एक काम कर रहे हैं, लेट्स सी हाउ डू वी बैलेंस. हम बैलेंस कैसे करते हैं देखें जरा. अपने दाएं हाथ को पकड़ लें, होल्ड योर राइट हैंड ओवर द टॉप एंड ट्राई टू पुल इट, खींचने की कोशिश करें. जस्ट पुल ऑन द लेफ्ट साइड, बाईं तरफ खींचने की कोशिश करें. व्हेन यू पुल, व्हाट यू डू, ये जोर लगाने के लिए आप क्या करते हैं? यू होल्ड योर ब्रेथ, यस और नो? सांस रोकी आपने? इवन इफ यू हैव टू अलाइन योर सेल्फ, वट इज द बेसिक की, वो कुंजी क्या है, वो चाबी क्या है? इट इज कुंभक, इट इज होल्डिंग योर ब्रेथ. सो इफ यू यूज ब्रेथ होल्ड इन अ पर्टिकुलर मैनर, यू कैन अलाइन द होल बॉडी. दैट इज वॉट वी टीच इन अष्टांग चिकित्सा, हाउ टू अलाइन योर बॉडी. एंड वंस योर बॉडी इज अलाइन, यू विल फील वेरी लाइट, आपको हल्का महसूस होगा. यू लूज एक्सेस ऑफ वेट, जो भी आपके शरीर में बचाने के लिए शरीर ने कुछ भी किया है वो आपका ठीक हो जाएगा. सो संख्या शरीर, दिस इज द सेकेंड फैक्टर. नाउ अगेन इफ यू हैव टू अलाइन और संख्या, इफ यू हैव टू करेक्ट द संख्या, यू हैव टू यूज कुंभक. नाउ लेट्स गो, लेट्स गो टू द थर्ड पार्ट, प्रमाण. नाउ वन मोर थिंग इन संख्या, व्हाट आई वांट टू actually tell you, that there is a way of doing a movement and holding the breath. Agar aapko tarika pata hai na, how to align, how you want to align your navel, how you want to align, how you can align your chest, agar ye tarika pata hai na, then only you will be able to align. So it needs a little commitment, ek thoda committed atmosphere chahiye hota hai uske liye. That is why we teach it in the class, hum class mein sikhate. Now the fourth aspect, pramana sharira, prakriti vikriti sankhya pramana. Chauthe pe aa gaye hum, pramana. Pramana means density, iska matlab hota hai density, gurutva, bhar, density. Isi ko dhatu bhi kehte hain, we call it dhatu. There are different types of tissue in your body, isn't it? Aapke sharir mein alag alag tarike ke koshikaye hain, like bone is very much dense, haddi jo hai wo bahut bhari hoti hai. Your muscles is less denser than your bone, aapki jo maspeshiyan hai wo उससे कम घनत्व है उसमें. और आपके फैट में एडिपोज टिश्यू जिसे कहते हैं, योर फैट मसल, वो योर फैट टिश्यू और एडिपोज टिश्यू इज वेरी लाइट कंपेयर्ड टू द मसल्स एंड बोन्स. जिनके शरीर में मसल ज्यादा होगा उनका वेट ज्यादा होता है. पीपल हु हैव डेंसर बोन्स एंड मसल्स, देयर वेट इज हाई इवन दो दे आर लीन, वो पतले होने के बाद भी उनका भार ज्यादा होता है. So there are different kinds of tissues. This is called as Sapta Dhatu. Seven different density tissue ki hai aapke sharir. There are seven different densities, tissue of different densities. Rasa, Rakta, Mansa, Medha, Asthi, Majja, Shukra. These are seven densities. Ye alag alag bhar ke tissues hain. If the density becomes less, if you lose the density, your organ functioning will not happen properly. Aapke andar jitne bhi organs hai, heart, liver, lungs, kidney, ye jitne bhi organs hai na, inko kaam karne ke liye, there is a density required. So we are losing on the density of our organ. Hamari organ weak ho rahi hai. What is diabetes? Your pancreas is not functioning properly. Your liver is not functioning properly. What is hypothyroidism? Your thyroid gland is not functioning properly. है ना, इट हैज ऑल्सो रिलेशन विथ लिवर. वॉट इज किडनी डिजीज? और किडनी इज नॉट फंक्शनिंग प्रॉपर्ली. ऑर्गन डैमेज आजकल ज्यादा है. यू विल सी मोर क्रॉनिक डिजीज आर देयर, है ना, ऑर्गन से रिलेटेड डिजीज. सो हाउ डू यू करेक्ट योर ऑर्गन? सपोज देर इज अ जॉइंट पेन ड्यू टू लिवर डिसफंक्शन, लिवर के कारण आपके शरीर में जॉइंट पेन है, इन्फ्लेमेशन. सो यू विल हैव टू करेक्ट द लिवर, आपको लिवर ठीक करना पड़ेगा. इज देयर अ मेडिसिन टू करेक्ट लिवर? No, there is no medicine to rejuvenate your organ. आज तक कोई दवाई नहीं बनी है आपके हार्ट को ठीक करने के लिए, आपके किडनी को ठीक करने के लिए, आपके लिवर को ठीक करने के लिए, आपके पैनक्रियास को ठीक करने के लिए, आपके लंग्स को. There is no medicine. There cannot be a medicine. दवाई हो ही नहीं सकती है. So you will have to work internally. आपको अंदर काम करना पड़ेगा. अंदर आप काम कैसे कर सकते हैं? बाहर तो कर सकते हैं. यू कैन डू एक्सरसाइज, यू कैन डू वेट ट्रेनिंग, इजंट इट?
But people into sports and weight training and exercise, they also get diabetes, they also get heart attack. 40-40 साल के जवान जो है वो बॉडी बिल्डर्स वो हार्ट अटैक आ रहा है. एक्सरसाइज कैन नॉट रिजुविनेट योर ऑर्गन. एक्सरसाइज से आपका हार्ट स्ट्रॉन्ग नहीं होने वाला. सो हाउ विल इट हैपन? ये होगा कैसे? शुड वी डू ए लिटिल एक्सपेरिमेंट? एक एक्सपेरिमेंट करें. नाउ कीप योर लेफ्ट पाम लाइक दिस. अपने बाएं हथेली को ऐसा रखें, दाएं मुट्ठी बांध ले दाएं हाथ से. मेक अ फिस्ट फ्रॉम द राइट हैंड, कीप योर लेफ्ट पाम लाइक दिस एंड ट्राई टू पुश योर लेफ्ट पाम वेरी हार्ड. जोर से धक्का दीजिए अपने बाएं हथेली को, पुश कीजिए, जोर से पुश कीजिए. हाउ डू यू क्रिएट दिस स्ट्रेंथ ऑफ पुशिंग? ये जो शक्ति आप क्रिएट करेंगे, जो स्ट्रेंथ पैदा कर रहे हैं धक्का देने का, कैसे कर रहे हैं? यू आर होल्डिंग योर ब्रेथ, यू आर होल्डिंग योर ब्रेथ बिहाइंड. करके देखिए दोबारा, अगेन डू इट अगेन. सी, पुश इट हार्ड. यू होल्ड योर ब्रेथ, सांस रोकते आप, बट सांस रोक के By holding the breath, where are you creating the trigger? वो trigger कहाँ? वो effort कहाँ create कर रहे हैं? Here, यहाँ पे कर रहे हैं, effort बाहर कर रहे हैं. External effort डाल रहे हैं ना? You are making an external effort. By holding your breath, you are making an external effort. So when you lift something, तो ये भार आप उठाते हैं. So how do you lift weight? Weight कैसे lift करते हैं? You hold your breath. You can't lift weight without holding your breath. You hold your breath. And you, when you lift weight with the right hand, suppose कीजिए आप दाएं हाथ से weight उठा रहे हैं, the trigger goes to the right hand muscles. दाएं हाथ के muscle में trigger चला जाता है, and this becomes strong. Your right hand muscle grows. ऐसा ही होता है ना, bodybuilding ऐसा ही होता है. This is what how weight training and bodybuilding happens, isn't it? So by holding the breath, you are creating an external trigger. Now, very important part of this webinar. You hold your breath and do not move your body. What will happen? आप सांस रोक लें, अपने शरीर को बिल्कुल ना हिलाएं. क्या होगा? What will happen? You are not creating an external trigger. आप बाहरी दिशा नहीं दे रहे. तो कहां जाएगा ये? Direction कहां जाएगा? Internally, your heart rate will increase. आपके heart beat से हो जाएगी ना? गर्मी लगने लग जाएगी शरीर. You start sweating after some time. पसीना आ जाएगा. Where did the trigger go? Inside. So by breath hold, you can create an internal trigger. Can you direct it towards your heart, towards your liver, towards your kidney, towards your thyroid, towards the other organ and make it strong? Iske alawa koi chara nahi hai, dekh lijiye. How you made one hand more stronger than the other? Ek haath kaise aapka zyada taakatwar ho gaya dusre se? Because you worked with that hand more, isn't it? Aapne us haath se zyada kaam kiya. And how did you work? Breath hold and direction. Breath hold and direction. That hand became strong. So if you do breath hold and direction inside, that organ will become strong. This is the only way. There is no other way. So how you can make rejuvenate your liver? How you can make your liver strong? How you can make your heart strong? By us creating a specific direction. This is Kumbhak therapy, which is a part of Ashtang Chikitsa. So how do you correct the Pramana Sharira or the organ body? By creating an internal trigger. ठीक है, तो और दूसरा तरीका, there is no medicine for that. कोई दवाई नहीं है उसके लिए, and there cannot be a medicine. उसको कोई दवाई बन नहीं सकती. So at this point of time, everybody's organ is getting weak. Not even people like you, for youngsters also, छोटे बच्चों के भी organ weak हो रहे हैं. इस वक्त ये जरूरी है कि अंदर अंदरूनी काम किया जाए. It is important to work inside and rejuvenate your organ, make your organ strong. Now let's come to the other part, which is marma. Your organ, muscles, bones, they all work together, isn't it? Aapka heart, aapke muscles, your nervous system, muscles, bones, they all work together. If you take out heart, you will not be able to move. You will not be able to live. If you take out liver, you will not be able to live. So they all work together. So there are junctions. Aisi jagah hai jahan pe ki मूवमेंट होती है. देर आर जंक्शन, मसल एंड नर्व जंक्शन, मसल एंड बोन जंक्शन, टू बोन्स एंड देर इज अ जंक्शन. ऐसा ही है ना, दो हड्डियों के बीच में एक जोड़ है. ऑर्गन आपकी आंतों के बीच में, लंग्स, ऑर्गन्स एंड द एक्सटर्नल बॉडी इज कनेक्टेड. ये सब जुड़ी हुई है कहीं ना कहीं जुड़ी हुई. ये जो जंक्शन पॉइंट है, दिस जंक्शन पॉइंट ऑफ द वेरियस ऑर्गन्स इज कॉल्ड एज मर्मा.
If this junction point is okay, lubricated and flexible, you can perform better. अगर ये junction point ठीक से काम कर रहे हैं, ठीक से movement कर रहे हैं, तो आपका शारीरिक movement ठीक से होगा. Your organ function will happen properly. So these are called murmurs. So murmur needs a constant rejuvenation. इनसे इनको कॉन्स्टेंटली एक तरीके से मूवमेंट देना पड़ता है. टू कीप इट फाइन वी नीड टू एक्चुअली मेक द मूव इन अ पर्टिकुलर वे कॉन्स्टेंटली. फॉर एग्जाम्पल, आई एम गिविंग अनदर एग्जाम्पल. इफ योर मर्मास आर नॉट फंक्शनिंग, देर आर टू काइंड्स ऑफ सर्कुलेटरी मूवमेंट इन योर बॉडी. आपके शरीर में दो तरीके का मूवमेंट का, ब्लड सर्कुलेशन एंड लिम्फ सर्कुलेशन. ऐसे मान के चलिए, जस्ट थिंक अबाउट इट, देर आर टिश्यूज एंड सेल्स, आपकी कोशिकाएं हैं. द वेस्ट प्रोडक्ट गेट्स थ्रोन आउट ऑफ देयर वॉल्स. वो अपने बाहर अपना वेस्ट छोड़ देते हैं. एंड बाय मूवमेंट ऑफ टिश्यूज एंड सेल्स, दीस वेस्ट प्रोडक्ट कम्स टू अ सर्टेन प्लेस कॉल्ड जॉइंट्स और लिम्फ नोड. अंग्रेजी में उनको लिम्फ नोड कहते हैं. ऑल योर जॉइंट्स आर लिम्फ नोड. आप ऐसे कट करते हैं तो आवाज आती है ना. If you just tense the joints, there will be a sound. Tuck se awaaz aayegi na. Kya hua? Gases release. There is a release of gases and toxins. So it only happens through movement. Wo bina movement ke nahi hoga. Blood circulation can happen without movement. Because there is a pumping organ. Ek heart hai jo blood circulation karwa raha hai. Lymph ka koi circulation nahi karwa raha. It will only happen by movement of the body. So if you move the body in a particular way, these toxins, they go out of the body. There is a constant rejuvenation of cells. Internal environment saaf banega aapka, tabhi there will be prakriti, new cellular form, better cellular formation. Agar wo environment theek nahi hoga, to wrong cellular formation called, and this is called as cancer. Galat cell bante hai to, cancer kehte hai na usi ko. So, because of an internal environment, cancer happens because of a cancerous environment. और उसके लिए इफ यू वांट टू कम आउट ऑफ दैट, देन देयर शुड बी कांस्टेंट रिजुवेनेशन ऑफ मर्म. तो इसमें हम मर्म अष्टांग चिकित्सा में, देयर इज अ पार्ट इन अष्टांग चिकित्सा, देयर इज अ पार्ट कॉल्ड एज अंगन्यास एंड मर्म विन्यास, विच एक्चुअली वर्क्स अपॉन, देयर इज अ पर्टिकुलर मूवमेंट इन अ पर्टिकुलर वे विथ अ पर्टिकुलर काइंड ऑफ ब्रीदिंग. It's a part of Ashtanga Chikitsa. Now go a little further. Now everything is ready for functioning. Na? Tissues, organ, joint, marma, sab kuch tayyar ho gaya. Now you function, you live your life. You do movements, you do function. Kaam hota hai na? So function, there are three things which are attached to function. Teen cheene hai function ke saath mein judi. Material, energy and movement. Function means three things. Material, energy and dynamism. इसी को कहते हैं कफ पित्त वात. दिस यू मस्ट हैव हर्ड ऑफ. आजकल तो बहुत सारी यूनिवर्सिटी चलती है, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी, फेसबुक यूनिवर्सिटी, यूट्यूब यूनिवर्सिटी. सो एवरीबडी इज एजुकेटेड. यू नो एटलीस्ट यू मस्ट हैव हर्ड ऑफ दिस वर्ड कॉल्ड वात पित्त कफ. मोस्ट ऑफ द पीपल डू नॉट नो व्हाट इट इज. दे ट्राई टू मेक एन आइडिया. बट मटीरियल, energy and dynamism, kapha, pitta, vata. Most of the problem is attributed to dynamism. Vata dosh zyadatar problem ke saath mein juda hua hai. So what is your joint problem? What is it called as? Vata dosh. Right? Movement ko aap control kaise karte hain? What is vata? Movement. Vata also creates pain. So movement, how do you control movement? If you want to move your hand, how do you control the movement? Agar aap aise aise tezi se haath hilaye, dekhiye piche, apne piche dekhiye, how do you control this movement? By holding your breath in a particular manner. Apni saanson ko ek tarike se chalate hain iske liye. Yes or no? You control your movement by holding your breath. Without holding your ब्रेथ यू कैन नॉट कंट्रोल योर मूवमेंट. सो वात दोष से बाहर आना है तो क्या करना पड़ेगा? इफ यू वॉन्ट टू कम आउट ऑफ वात दोष, वॉट यू नीड टू डू इज कंट्रोल योर मूवमेंट.
कुंभक करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? देर इज नो अदर वे. इफ यू अप्लाई ज्वाइंट पेन रिलीफ स्प्रेज और सम जेल, उससे क्या होगा? टेम्पररी यू विल गेट अ ज्वाइंट पेन रिलीफ. टेम्पररी, इट्स रियली टेम्पररी. क्या आपका घुटना ठीक हो जाएगा? नो, इट विल नॉट हैपन. So if you want to really have a control over the movement of your body, over your life, then you must practice kumbhak. Koi aur chara hai nahi. So dosha, dosha sharir ko, if you want to correct the dosha, imbalances in your body, the most potent way is kumbhak. Other ways are also available, but they are less potent. There are medicines, all the herbs, Ayurvedic herbs, they do vata pitta kapha balance, but to a certain extent. Keval ek extent sa hi kar sakte hain. They can be a little help, but they cannot be cure. Rejuvenation. If you do kumbhak for 3 years, you will become 10 years younger. This is called as rejuvenation. So, neuro problem. Usually, kehte hain neuro problem. Somebody was talking about... What people were talking about? Spondylitis and what else? Neuro problem. Now, something called as drop foot. Neuropathy. Hai na? Ye cheez aapne suna hoga. You must have heard of these things. So, neuropathy happens on, you don't have a control. Parkinson, again a neuro problem. There is neurodegenerative disease, which the doctor will say it doesn't become fine. It doesn't. No, there is no solution for that. There are sometimes autoimmune disorder of nervous origin, which for which there is no solution. Koi solution hai nahi. So I'll tell you some examples. Main aapko kuch example batata hun. So there was a person who was suffering from paralysis. A 65 year old professor of Delhi University. Or some associate Delhi University ka koi college hai usme. So he suffered a paralytic stroke and lost sensation in one part of the body. He started doing kumbhak. In 3 months time, he regained the sensation by almost 95% on that part. Now another example. There was a marathon. There is a marathon runner. She's a lady. Ek lady marathon runner. She started developing drop foot, uncontrolled legs. She couldn't control her legs. Suddenly, uska marathon sab band ho gaya. She was almost like stuck at one place. She started doing kumbhak. And after 4 to 5 months, she reported, I am preparing for next marathon. So there was a person who was suffering from myasthenia gravis, where the muscles are not in control. Aankhein padakti rehti hain, muscles hilte rehte hain. They are in always fluctuating mode. He started kumbhak and in 3 months time, he reported that it's gone maximum, like it's gone about 80 to 85% is gone. Another person who was not able to speak for more than 2-3 words, he was not able to speak. Uska voice box related issue tha. It is also a neuro origin. So he started kumbhak in 4 to 5 months time. He said, I can talk for long now. Main kafi samay tak ab bol sakta hu jo pehle nahi bol sakta. So these are examples of people who have done kumbhak and they have come out of the problem of neuro origin. I'm talking about problems you are talking like Parkinson, paralysis and neuropathy. You can actually revive. Your whole nervous system can revive. Let's get to the second last part or the seventh sharira. It is called as garbha sharira. Garbha means a quality. The Sanskrit word garbha means a quality of environment, an environmental quality. So garbha fundamentally is called as quality. And the quality can be created by something called as samskara. Samskara is a way
of creating quality. So garbha means quality. Garbha quality or genetics are correlated. I'm talking genetics. When you say garbha sharira, it is your genetics. Your genetics is responsible for your personality, for the quality of your body, how much your body has potential, in what direction, in what vertical. It is your genetics, isn't it? This is called as garbha sharira. The garbha sharira gives you the genetics. Can you correct your genetics? It has also some relation with what you call as karma. When we say samskara, it is called as related to what you have done. So your genetics is also what you have done. Your genetics is also what you have done. So can you correct your genetics? Yes, 99% of your genetics can be changed. Now the modern research says 99% of the total genetical quality is epigenetics, changeable genetics, variable genetics. You can actually change your genetics. So earlier theory of genetics cannot be changed is now burst, is now being bursted. So now you can change your genetics also. If the doctor says, oh, you have a problem because of your genetics, then tell the doctor, please change my genetics, because modern research says genetics can be changed. But they are thinking of stem cells, which is not the right way to approach genetics. I'm telling you, Kumbhak is a way to change genetics. When you do Kumbhak, you are actually applying epigenetic triggers inside the body, which will change your genetics. And that's why people into diabetes, they drop their medicine. People of who have blood pressure issues, they don't need a medicine to control their blood pressure. Whatever genetics you say or what is being said in the world today can be changed. But you have to do certain things in a certain way. Only then it will happen. The last part is Srishti Sharira. Eighth Sharira is Srishti Sharira. Srishti means what? In which you are sunk. Like Srishti for a fish is the sea. Ek machli ke liye samudra Srishti hai. So the water around her is Srishti for her. So for human being, the cosmos, ye Brahmand is Srishti. So it applies lot of forces. Na? What is environment? What is universe? Lot of forces acting. Na? You walk on earth in the force which is called as gravity. Gravity pulls you down constantly. Within this gravity, you walk. So you make an effort against gravity and then you walk. There is a very high environment or the pressure of this atmosphere. Atmosphere ka pressure hai na aapke upar. Uske bawajood bhi aap move karte hain, chalte hain, sab kuch karte hain. You do everything. So this is Srishti. The forces of environment is Srishti. Now I am bringing up something very, very unique and important. Now suppose gravity pulls you down. You know this, gravity pulls you down. Why do you grow tall? Gravity to aapko niche khichta hai na, gurutvakarshan aapko niche khichta hai. Aap lambe kyon ho jate hai? Ek ped upar kyon up jata hai? Why a tree grows up? Why a bird flies? Because you must be applying a force opposite to gravity. Yes or no? Aap zor laga rahe honge gravity ke viruddh. आप जानते भी नहीं है, यू डोंट इवन नो नोटिस, बट यू आर अप्लाइंग अ फोर्स अपोजिट टू ग्रेविटी. सपोज कीजिए आपके अंदर दिस फोर्स बिकम्स वीक इनसाइड यू. ग्रेविटी के अपोजिट फोर्स लगाना कमजोर हो गया, आपको कैसा फील होगा? हाउ विल यू फील इन योर बॉडी एंड माइंड? यू विल फील हेवी, पुल्ड बाय ग्रेविटी. आप उठा नहीं पाएंगे ना, हल्का महसूस नहीं कर पाएंगे. विल नॉट फील लाइट. हाउ विल यू फील? हेवी. ऊपर नहीं उठा पाएंगे तो नीचे हेवी फील करेंगे. Where will the heaviness impact? Ye heaviness kahan asar karega aapke? Joint pe? It will impact the joint? Yes or no? This heaviness is called as stress. S-T-R-E-S-S. You talk about stress. But aapko malum nahi hai stress kya? You think situation creates stress? No. Put 10 people in the same situation. 5 will get stressed, 5 will not. It is not the situation, it is your inability to handle a situation creates stress.
आपकी क्षमता नहीं है अगर किसी सिचुएशन को हैंडल करने की, तब आपको उसमें स्ट्रेस होगा. सो आर यू डूइंग एनीथिंग टू इंक्रीज योर कैपेबिलिटी एंड द कैपेसिटी टू हैंडल सिचुएशन? नो, यू आर नॉट डूइंग इट. सो आई टॉक्ड अबाउट वन फोर्स, एक फोर्स के बारे में बात किया. द अपवर्ड फोर्स इज कॉल्ड उदाना इन कुंभक कलाचार, इन कुंभक विज्ञान वी कॉल इट उदाना. इसको हम उदान कहते हैं. Have you heard of this word udan? Udan suna hai naam aapne? Udna, udan. This has come from the root udana. That means opposite to gravity force. There are 84 forces which you are struggling every moment from through. 84 alag alag forces mein aap kaam karte hain. Your organs function according to these forces. So which force has gone weak in you because of which you have got into one problem? Aapke andar kaun sa force weak ho gaya jiski wajah se aap problem mein aa gaye? That is what we diagnose in prana shakti diagnosis. Yahi prana shakti diagnosis hai. We find out the force which has become weak in you, and because of that you have got into one problem and then another and then another and then another. This is the root cause. So we do prana shakti diagnosis, and in the 9 weeks you learn the basic module and you get an extra class where the whole module get customized according to your system. 9 hafte tak aap ek module seekhte hain. There are 3 things in that module which actually takes care of all these 8 aspects. Ye 8 cheezon ka wo dhyan rakhta hai. 3 cheeze hain. The first one is called as Anganyasa. The second one is called as Hatha Vinyasa. The third one is called as Kumbhak Therapy. So in 9 weeks you learn this module of 3 steps. And then you get an extra class of customization where we diagnose you and customize the whole module according to your system and problem. This is Ashtanga Chikitsa. So it takes care of all the Sharira. Sharira means body and mind complex, Prakriti, Vikriti, Sankhya, Pramana, Marma, Dosha, Garbha, Srishti. And it's a cycle. It's a cycle. So if you work upon the body, see, you will never get a magic pill. If you wait for eternity, you will not get a magic pill. Koi ye magic dawai nahi ban sakti sharir ke liye. Why? Because this body is first of all not designed for chemical medicine. Is your body designed for chemical medicine? No, your body is not designed for chemical medicine. Jab aap एक पेट्रोल की गाड़ी लेते हैं तो डीजल डालते हैं उसमें. वुड यू पुट डीजल इनटू अ पेट्रोल व्हीकल? नो, नॉट, नेवर. कॉमन सेंस, इट इज डिजाइन फॉर पेट्रोल. सो व्हेन योर बॉडी इज नॉट डिजाइन फॉर केमिकल मेडिसिन, वेयर डज दिस कॉमन सेंस गो? ये कॉमन सेंस कहां चला जाता है इस समय जब हम अपने शरीर को इस्तेमाल करते हैं? दैट इज व्हाई मोर मेडिसिन मोर डिजीज इन द लास्ट 50 इयर्स. एनफ एग्जांपल, इजंट इट? सो you must work upon this body is magical. Let me give you this guarantee. Ye sharir bahut magical hai. Ye theek karta apne aap ko. This is the only gadget which is self-corrective or it corrects itself. Ye khud ko theek karta. Aap mauka de isko. You empower your system and you'll see magic happening in your life. So it is important. Wherever you invest your time, money, focus, that thing grows. आपने दवाइयों पे इन्वेस्ट किया पिछले 50 सालों में, कितनी बढ़ गई, वो आपको रूल करने लग गई. आप हेल्थ पे इन्वेस्ट कीजिए, जस्ट इन्वेस्ट इन हेल्थ एंड यू विल सी योर हेल्थ विल इंप्रूव. नॉट ओनली योर हेल्थ, द हेल्थ ऑफ नेक्स्ट जनरेशन विल इंप्रूव. सो इट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी दैट वी फोकस ऑन दिस ब्यूटिफुल सिस्टम दैट वी हैव बीन गिवन और गिफ्टेड विथ and transform our lives, make our lives better. So I'll stop here. Yahan pe main rukunga. So the team will take you forward. Team aapko aage batayenge. Thank you so much for listening to Swamiji patiently. Now I would share the program details with the participants. I'm sure you're eagerly waiting for it. So just give me 2 minutes. Ashwini, please tell me whether you are able to see the screen or not by yes or no. Okay, ma'am. Right.
जस्ट 2 मिनट्स. Are you able to see the screen? Yes, ma'am. Okay. Yes. Yes, yes. So let us know about the Ashtang Chikitsa online program details now. It's a guided program conducted online by trained Kumbhak mentors. तो हमारा जो प्रोग्राम है आपको लग रहा होगा कि ऑनलाइन हम लोग कैसे करेंगे, तो ये हमारे जो मेंटर्स हैं उनको स्वामी जी द्वारा ट्रेन किया जाता है. बिकॉज दिस इज अ वेरी वेरी स्पेसिफिक एंड अ सीरियस मैटर वेयर वी आर डीलिंग विद डिजीजेस एंड वी आर ट्राइंग टू रिवर्स थेरेपेटिकली, यू नो, वी डिजाइन द प्रोग्राम सो दैट वी कैन रिवर्स न्यूरोमस्कुलर हेल्थ इश्यूज. सो व्हाट आर द 3 प्रोग्राम मॉड्यूल्स, आइए देखते हैं कि ये प्रोग्राम मॉड्यूल्स क्या क्या है. वात है 21 डेज के लिए, पित्त है 21 डेज के लिए, कफ ड्यूरेशन 21 डेज. तो टोटल प्रोग्राम है 63 डेज का प्रोग्राम है. सो 21 21 20, जैसा कि हम सब लोग जानते हैं आयुर्वेद में हमारा इम्बैलेंसेस बॉडी में वात पित्त कफ में होता है. तो ये तीनों इम्बैलेंस को हमें करेक्ट करना होता है, तभी जाके हम अपना आइडियल बॉडी बना सकते हैं या डिजीज फ्री हो सकते हैं. तो प्रोग्राम ओवरव्यू, ड्यूरेशन इज 9+1 10 वीक्स, 2 लाइव क्लासेस पर वीक, 1 लर्निंग मेन क्लास प्लस 1 मेंटरिंग प्रैक्टिस क्लास. सो व्हाट आर द नेक्स्ट स्टेप्स, लेट्स हम चलिए हम देखते हैं कि नेक्स्ट स्टेप्स क्या क्या है. एक तो आपको प्रोग्राम फी पे करना है, स्पेशल ग्रुप फी होता है. फिल द पीओ फॉर्म, लॉग इन क्रेडेंशियल्स फॉर कोर्स एक्सेस, स्टार्ट योर क्लासेस विथ M1, M2, M3, यानी कि वात पित्त कफ. जैसा कि मैंने पहले स्लाइड में बताया था, वात पित्त कफ तीनों मॉड्यूल आपको कंप्लीट करना है. एक एक मॉड्यूल 21 डेज का होता है. सो अगेन टोटल क्लासेस M1 मॉड्यूल 6 क्लासेस, इसमें 3 लर्निंग 3 मेंटरिंग क्लासेस है. देर इज 3 लर्निंग एंड 3 मेंटरिंग क्लासेस, सो टोटल 21 डेज. अगेन M2 मॉड्यूल, दैट इज पित्त मॉड्यूल, 6 क्लासेस 3 लर्निंग 3 मेंटरिंग 21 डेज. कफ मॉड्यूल 6 क्लासेस 3 लर्निंग 3 मेंटरिंग 21 डेज. सो टोटल नंबर ऑफ क्लासेस इज 18 लर्निंग क्लासेस प्लस 1 कस्टमाइजेशन क्लासेस, टोटल 9 वीक्स. आपका एंगेजमेंट हमारे साथ 10 वीक्स का रहेगा. ओके, सो बैच ओके बैच 197, द इवनिंग बैच विल बी स्टार्टिंग ऑन 22nd June ऑन मंडे एट 6 PM एंड द मॉर्निंग कम वीकेंड बैच विल बी वी विल हैव अ वीकेंड बैच ऑल्सो विच वी विल बी स्टार्टिंग एवरी मंथ. वी हैव अ 1 वीकेंड बैच फॉर द पीपल हु आर ऑफिस गोअर्स एंड आर नॉट एबल टू अटेंड द क्लासेस ऑन द वीक डेज. सो लेट्स सी वॉट वी विल बी ऑफरिंग यू एज अ क्लास एक्सपीरियंस. यहाँ पर आप लाइव क्लासेस लाइव सेशन अटेंड कर सकते हैं. मेंटर्स वॉच पार्टिसिपेंट्स, मेंटर्स आपको देखेंगे कॉन्स्टेंटली, इसलिए हम लोग रिक्वेस्ट करते हैं कि आप अपना वीडियो ऑन रखें. रिटन इंस्ट्रक्शन इंग्लिश या हिंदी में होगा एंड द सेशन रिकॉर्डिंग्स विल ऑल्सो बी गिवन टू यू. सो व्हाट आर द एक्स्ट्रास वी आर ऑफरिंग, मेंटल प्रैक्टिसेस सबसे ज्यादा जरूरी है. जब हम लोग किसी बीमारी में आते हैं या हमको फिजिकल प्रॉब्लम होता है तो मेंटली हम लोग बहुत अनस्टेबल हो जाते हैं, डिप्रेशन में आ जाते हैं. तो मेंटली आपको हम लोग मेंटल प्रैक्टिसेस देते हैं, यूनिक डाइट पर्सपेक्टिव. माइंड यू, कोई डाइट हम रेकमेंड नहीं करते हैं, जस्ट डाइट पर्सपेक्टिव देते हैं. सिंपल डिटॉक्स, कुछ हम ऐसी चीजें आपको बताएंगे जिससे आपका डिटॉक्स बॉडी का फटाफट होगा. होता क्या है, जब आप लोग मेडिसिन लेते हैं एलोपैथिक मेडिसिन, तो केमिकल जो इंड्यूस होता है बॉडी में उससे बहुत सारे टॉक्सिन्स भर जाते हैं. तो वो डिटॉक्स इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. नॉलेज लाइक नो अदर,
जो आपको नॉलेज यहां पर मिलेगा वो शायद ही आपको कहीं भी मिले. सो बिफोर आई शेयर मोर डिटेल्स, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू नो हु दिस प्रोग्राम इज नॉट फॉर. ये प्रोग्राम किसके लिए नहीं है ये जानना बहुत जरूरी है. नॉट फॉर पीपल हु आर लुकिंग फॉर अ मैजिक पिल एंड वॉन्ट रिजल्ट टूमोरो ओनली. कोई भी चीज आप करते हैं तो आपको पेशेंस रखना है. ये बीमारी अगर एक दिन में नहीं हुआ है तो एज लॉजिकल पीपल वी कैन अंडरस्टैंड कि हम आपको मैजिकल पिल नहीं दे सकते हैं कि जिससे आपको कल ही रिजल्ट मिल जाए. अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो प्लीज प्रोग्राम ना ज्वाइन करें. नॉट फॉर दोज हु आर नॉट रेडी टू वर्क ऑन देयर बॉडी. हमने ये वेबिनार की शुरुआत में ही बोला था, पीपल हु आर नॉट रेडी टू टेक चार्ज ऑफ देयर हेल्थ इन देयर ओन हैंड्स प्लीज डू नॉट ऑप्ट फॉर दिस प्रोग्राम. नॉट फॉर दोज हु कैन नॉट इन्वेस्ट 80 to 90 minutes एवरी डे ऑन देम सेल्व्स. अगर आप 80 से 90 मिनट अपने ऊपर खर्च नहीं कर सकते हैं तो प्लीज ये प्रोग्राम ना ज्वाइन करो. नॉट फॉर दोज हु आर इम्पेशेंट. आपको पेशेंस रखना है. आप अगर इम्पेशेंट होंगे तो ये आपके लिए प्रोग्राम नहीं है. नॉट फॉर दोज हु आर लुकिंग फॉर अ फ्री ट्रीटमेंट और फॉर जस्ट सम टिप्स. ये प्रोग्राम उन लोगों के लिए नहीं है जो फ्री ट्रीटमेंट ढूंढ रहे हैं या फिर कुछ टिप्स ढूंढ रहे हैं. व्हाट विल यू गेट? प्राण शक्ति डायग्नोसिस फॉर रूट कॉज डिटर्मिनेशन. हमारे स्वामी जी एक प्राण शक्ति डायग्नोसिस. माइंड यू दिस इज नॉट एनी लैब रिपोर्ट दैट वी वॉन्ट. कुछ आपको क्वेश्चंस मिलेंगे जो आपको आंसर करना है, उसके हिसाब से प्राण शक्ति डायग्नोसिस होता है फॉर रूट कॉज डिटर्मिनेशन. जैसा कि मैंने वेबिनार की शुरुआत में ही बताया था, अगर आपको नी पेन हो रहा है या आपको वहां पर इंफ्लेमेशन है, लालीपना है और कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स हैं आपके पास या इमोबिलिटी है, तो जरूरी नहीं है कि जो लोकलाइज प्रॉब्लम है वो लोकल है. वो एक्चुअली यू कैन कनेक्ट इट टू सम मैल फंक्शन ऑफ एनी ऑर्गन, बी इट लिवर, इंटेस्टाइन, पैंक्रियाज, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. तो हमारे स्वामी जी वो रूट कॉज पे जाते हैं ताकि समझ पाए कि प्रॉब्लम को जड़ से कैसे कैसे खत्म कर सकते हैं. सो व्हाट विल यू गेट? वीकली वन मेन क्लास ऑफ 60 to 90 minutes. वीकली वन प्रैक्टिस क्लास ऑफ 60 to 90 minutes. मतलब एक हफ्ते में आपको दो क्लास अटेंड करना है. एक्सेस टू रिकॉर्डिंग्स ऑफ द लाइव क्लासेस फॉर 3 months. 3 महीने तक आपको रिकॉर्डिंग मिलेगी लाइव क्लासेस की. वीडियोज ऑफ ऑल क्रियाज डन इन द क्लास. रिटन इंस्ट्रक्शंस इन इंग्लिश एंड हिंदी. आपको इंग्लिश और हिंदी सबकी सहूलियत के लिए दो इंडियन लैंग्वेजेस जो कॉमन है, इंग्लिश और हिंदी में आपको रिटन इंस्ट्रक्शंस मिलेंगे. प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप टू आस्क डाउट्स क्वेश्चन 6 days a week. तो मंडे टू सैटरडे आवर मेंटर्स आर अवेलेबल. आपका जो भी डाउट है आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, क्लास ग्रुप में लिख सकते हैं. व्हाट विल यू गेट? इंडिविजुअल पार्टिसिपेंट प्रोग्रेस ट्रैकिंग फीडबैक. आपको इंडिविजुअल पार्टिसिपेंट प्रोग्रेस ट्रैकिंग या फीडबैक मिलता है. थेरेपी कस्टमाइजेशन फॉर ईच पार्टिसिपेंट इन द 10th week. एक्स्ट्रा फ्री सपोर्ट फॉर 7 days आफ्टर द प्रोग्राम इज ओवर. प्रोग्राम ओवर होने के बाद भी आपको 7 दिन सपोर्ट मिलता है. स्पेशली रिकॉर्डेड ऑडियो इंस्ट्रक्शंस, जस्ट लिसन एंड डू योर प्रैक्टिस. जिसके पास टाइम का शॉर्टेज है वो सिर्फ ऑडियो सुन के भी प्रैक्टिस कर सकते हैं. सो लेट्स कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चंस. 1 minute. आई कांट सिट ऑन द फ्लोर सो हाउ कैन आई डू दीज क्रियाज. ये कुछ क्वेश्चंस है जो हमारे पार्टिसिपेंट्स पूछते हैं. आई डोंट हैव अ लैपटॉप, कैन आई अटेंड द क्लासेस ऑन माई मोबाइल फोन? डेफिनेटली यू कैन अटेंड द क्लासेस ऑन योर मोबाइल फोन. अगर आप जमीन पे नहीं बैठ सकते हैं तो हमारी जो मेंटर्स हैं वो आपको क्रियाएं दिखाएंगी, वेरिएशंस दिखाएंगी.
कि कैसे आप चेयर पे बैठ के भी सेम क्रिया कर सकते हैं. हाउ डिफिकल्ट आर द कुंभक प्रैक्टिसेस? कुंभक प्रैक्टिसेस आर नॉट डिफिकल्ट फॉर पीपल हु रेगुलरली अटेंड क्लासेस एंड आर प्रैक्टिसिंग विद डिसिप्लिन. व्हाट आर द एज रिस्ट्रिक्शंस फॉर डूइंग दिस कोर्स? तो कोई भी एज रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, ओनली 16 एंड लेस कैन नॉट डू दिस कोर्स. जो ब्रीथ कर रहे हैं वो सभी ये कोर्स कर सकते हैं. आई हैव नेवर डन योगा और एनी अदर फिजिकल एक्सरसाइज, विल आई बी एबल टू डू कुंभक प्रैक्टिसेस? अगर आपने कभी भी योगा नहीं किया है तो भी आप कुंभक प्रैक्टिसेस कर सकते हैं, क्योंकि हम आपको ट्रेन करते हैं, हमारे मेंटर्स आपको सिखाते हैं कि ये कैसे करना है, अपने सांस के ऊपर नियंत्रण कैसे लाने. कैन अ बीपी हार्ट पेशेंट डू कुंभक? डेफिनेटली अ बीपी एंड अ हार्ट पेशेंट कैन डू कुंभक, बिकॉज हमारे स्वामी जी बीपी हार्ट पेशेंट के लिए कुंभक का प्रोग्राम रन करते हैं, और हमारे जो मेंटर्स हैं वो आपको सिखाते हैं कि कैसे आपको बॉडी को फोर्स नहीं करना है, जितना आपसे होता है उतना आपको ब्रेथ को कंट्रोल में रखना है, सांस को रोक के रखना है. डू आई नीड टू डू द कुंभक प्रैक्टिसेस लाइफ लॉन्ग? कुंभक प्रैक्टिसेस आपका जब तक प्रॉब्लम है तब तक तो आपको करना ही है, उसके बाद भी अगर आप करना चाहें तो आपकी मर्जी, या फिर आप छोड़ भी सकते हैं. बट इट्स ऑलवेज बेटर टू डू दीज प्रैक्टिसेस सो दैट वॉट एवर प्रॉब्लम्स आर गोइंग टू हैपन इन फ्यूचर दैट इज ऑल्सो डिलेड और इट डजेंट हैपन. हाउ लॉन्ग विल इट टेक टू रिवर्स माई कंडीशन और हील मी? सो दिस क्वेश्चन द ओनली आंसर विच आई कैन गिव इज दैट डिपेंड्स फ्रॉम बॉडी टू बॉडी कि आपका कितना दिन में कंडीशन रिवर्स होगा. अगर आप डिसिप्लिन से प्रैक्टिस करते हैं तो आपका जल्दी रिवर्स हो सकता है, और अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो वी कैनॉट एक्सपेक्ट एनी चेंजेस. आई हैव ट्राइड एवरी ट्रीटमेंट अंडर द सन बट नथिंग सीम्स टू वर्क, विल कुंभक वर्क फॉर यू? जब आपने सब कुछ ही ट्राई कर लिया है और कुछ भी नहीं काम कर रहा है तो कुंभक आपके ऊपर काम क्या करेगा? सो एज लॉजिकल पीपल वी कैन अंडरस्टैंड व्हेन वी आर वर्किंग ऑन आवर इंटरनल सेल्फ और हम जड़ से एक प्रॉब्लम को खत्म करते हैं तो ऑब्वियसली आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाए. कैन आई डू सुदर्शन क्रिया, कपालभाति एक्सेट्रा अलोंग विद कुंभक? आप वो सब ब्रीदिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं जिसमें एक्सहेलेशन स्लो होता है, क्योंकि स्वामी जी बोलते हैं कि अगर आपका आप डिजीज में हैं तो आपको एक्सहेलेशन स्लो करना है, ताकि क्योंकि जब कोई डिजीज में होता है तो उनका एक्सहेलेशन बहुत फास्ट होता है, तो ये क्रियाज में अगर एक्सहेलेशन स्लो है तो आप कर सकते हैं. कैन दिस बी रियली डन ऑनलाइन? विल इट बी इफेक्टिव? सो फॉर योर इंफॉर्मेशन वीव हैड 4000 प्लस पार्टिसिपेंट्स हु ऑलरेडी डन द कोर्सेज एंड हैव बेनिफिटेड बाय इट, और सभी ने ऑनलाइन ही किया. So what's the course fee? First, let's look at how much you may already be spending to just manage your disease with allopathy physiotherapy. Yearly expenses, doctor fee 6,000 to 12,000, physiotherapy 12,000 to 30,000, medicines 15 to 30,000, total of 33,000 to 72,000 per year, plus the side effects of allopathic treatment. प्रोग्राम फी फॉर अष्टांग चिकित्सा, आई एम श्योर सब लोग बहुत उत्सुकता से वेट कर रहे होंगे प्रोग्राम फी के लिए. प्रोग्राम फी फॉर अष्टांग चिकित्सा INR 30,000, वन इंस्ट्रक्टर वन पार्टिसिपेंट. अगर आपको वन ऑन वन करना है तो आपका फीस 30,000 है. ग्रुप क्लासेस फी रुपीज 9,500 ओनली फॉर नॉन वेबिनार पार्टिसिपेंट्स. जो लोग वेबिनार नहीं अटेंड किए उनके लिए 9,500. स्पेशल वेबिनार फी फॉर ग्रुप क्लासेस 7,500 ओनली विच इज वैलिड टिल 21st June. सो हाउ टू एनरोल? पे द प्रोग्राम फी. Step 2, post the payment receipt in the WhatsApp group, fill the participant onboarding form, join the class WhatsApp group, start attending classes to learn Ashtang Chikitsa. Payment methods, debit credit card se bhi aap pay kar sakte hain, net banking, GPay, PayTM, PhonePe,
UPI, cash deposit in the bank, bank transfer, international payments, credit card और PayPal, जो भी आपके लिए convenient है आप उस चीज से pay कर सको. So our super team at your service, हमारे backend team and there is a whole lot of team people who are there while we are conducting the courses online. Rachna Srimal Bothra, that's me, the program director. Shalini Bhagwat, the class manager. Ashwini Kumar, the manager IT. Neha Upadhyay, enrollment in charge. Mentors, आप समझ ही सकते होंगे कि इतना बड़ा program run करने के लिए we require a team of mentors. So Ranjana Swain, Soni Chhabadiya, Aruna Narayan, Neena Rai, Meera Nambal, Sushma Rastogi, Manvi Shroff. WhatsApp admin, Anil Chauhan, technical, Himanshu Reddy. Personal support, Anita, Ankana, Kavita and Usha. तो आप सभी का problems address करने के लिए कि आपको कोई मुश्किल तो नहीं आ रही है ये online program में, we have 4 people for the personal support who will be calling you up from time to time to understand if you are facing any problems and to get the feedback from you. What you can do now, if you have clearly understood that Kumbhak is the answer to all your health issues and long-term health, then you can make pay the course fee and enroll in the Ashtang Chikitsa course. If you still have some question doubts, please ask Swamiji in the Q&A session in the WhatsApp group. Get a free telephone consultation with Neha or Anil Chauhan, that's me. Talk to us personally. So I have come to the end of my presentation. Thank you so much for listening to me patiently. So now let me see if Swamiji has joined in. Ma'am, we need to take testimonies also. Thank you so much, Ashwini. So can you announce the testimony's name, please? Ma'am, one is Meermani, ma'am. Let me check whether she has joined or not. Meermani, ma'am, you can unmute yourself. Ashwini, Sangeeta, ma'am, requires the number for payment. Okay, I'll do that. So can you please share that? Thank you so much, Manirmayi ma'am, for joining us and sharing your journey of Ashtang Chikitsa. Thank you, ma'am. I have been a participant in batch number 145. And I have found tremendous change in the way that I could walk or I could work. So I would highly recommend Kumbhak, especially the Avisa team. I think is a fabulous team where they are so responsible. Being an online platform, we are always having this doubt whether, you know, once you pay it up, will they do a proper job or not. But I think Avisa is a very wonderful team where they address, even to this day when I ask them any doubt, I get an immediate reply. And I was diagnosed with something of a nerve problem. So that probably would take time, but I had other issues of thyroid, of balance issues and all that, which are very gradually, but I mean, I can see a tremendous improvement in the quality of my life, I would say. So definitely, I think this is something which all of us should take upon ourselves to be rid of medicine. And this is something which asks you for your complete commitment. So unless you do that, I do not see a possibility of, you know, just learning and leaving it there wouldn't help. So every single day, I practice my Kumbhak therapy, and after the customization is done, I have seen a tremendous improvement in the quality of my life. So I think that should actually help you in taking a decision whether you should go about or not. Thank you.
Thank you so much, Manirmayi ma'am, for joining us tonight. Now, Yeah, I thank would like to request Ashwini, who is our second testimony? ma'am, it's Kamal Vasant, ma'am. Kamal Okay, Vasant. so Kamal Vasant, ma'am, you can please share your journey of Ashtang Chikitsa. Kamal Preet, ma'am. This Kamal Preet, ma'am. Hello. Hello. Yes. Thank you so much, ma'am, for joining us today evening. Hanji. Namaskar to all. Namaskar. मैं अमीसा के 184 बैच से हूँ और मैंने 9 वीक पहले ही ये ग्रुप ज्वाइन किया है, तो मेरे को तब से काफ़ी बेनिफिट लगा है सभी। मेरे को पेन थी मेरी लेफ्ट हील में 2 साल से, और राइट साइड में हिप में थी मेरे को काफ़ी पेन, तो बैठना भी मुश्किल था मेरे लिए। तो विद इन 2 वीक्स मेरी सारी प्रॉब्लम्स वो ख़त्म हो गई, मेरी पेन सारी खत्म हो गई हील की और हिप की। उसके साथ साथ और भी कई फायदे हुए, जैसे एनर्जी लेवल्स हाई हुआ, मेरे को अंदर से फील हो रहा है कि मैं हील हो रही हूँ, सारे ऑर्गन्स लगता है जैसे अच्छी तरह से वर्क कर रहे हैं, तो ऐसे भी बेनिफिट्स साइड में मेरे को मिल रहे हैं। तो मैं बड़ी हैप्पी हूँ ये ज्वाइन करके, और तो मैं सबको रिकमेंड करती हूँ कि जिनको भी कोई प्रॉब्लम है वो इसको ज्वाइन करें और अपनी तकलीफों से बाहर निकले। और थैंक यू सो मच कमलप्रीत मैम फॉर शेयरिंग योर जर्नी ऑफ अष्टांग चिकित्सा। सो स्वामी जी हैज जॉइंड इन, सो वी विल नॉट डिले एंड वी विल टेक अप द क्वेश्चंस सो दैट वी कैन टेक अप मैक्सिमम क्वेश्चंस। नमस्ते स्वामी जी, गुड इवनिंग। श्रीदेवी मैम वॉन्ट्स टू नो प्लीज टेल व्हाट इज कुंभक अबाउट एक्चुअली। एक्चुअली एम आई ऑडिबल? यस यस स्वामी जी, वी कैन टेक अप दिस क्वेश्चन अलोंग विद दिस सो दैट वी इन वन क्वेश्चन वी कैन आंसर। इज कुंभक अबाउट फिजिकल एक्सरसाइज और ब्रीदिंग एक्सरसाइज? देविका अग्रवाल मैम। So whatever you do, kumbhak is inevitable. So if you are breathing, kumbhak is inevitable. If you are doing physical exercise, kumbhak is inevitable. If you are doing mental exercise, kumbhak is inevitable. Kumbhak is the mechanism through which you do anything. For example, and that's what we have given example. We have clearly described kumbhak in the webinar while giving you the reason, the core reason of your problem. जब इस वेबिनार में हमने डिफाइन किया कि प्रॉब्लम कैसे होती है, उसमें कुंभक को बहुत क्लियरली डिफाइन किया। लेकिन आसानी से समझने के लिए और एक तरीके से जो कि आप प्रैक्टिकली कर सकते हैं, मैं बताने की कोशिश करता हूं। मुझे एक बात बताइए, कोई भी एफर्ट लगाते हैं जब आप, तो पीछे आप सांस रोकते हैं कि नहीं रोकते? So if you make any kind of an effort, zor lagana, pushing, pulling, jumping, walking, jogging, yoga, zumba, aerobics, swimming, dancing, singing, how do you do these activities? Aap kaise karte hain? There is a variable amount of breath hold which goes behind. Uske bagair aap kar nahi sakte. Try karke dekhiye. Whatever you do, you lift a weight, एक वजन उठाइए। How will you lift weight? By holding your breath. So, breath hold is something which is very inevitably, you can see, आप देख सकते हैं। But there are other things that are also happening along with the breath hold. So, kumbhak is basically the mechanism through which any action happens, either with your body or through your organ or outside of your body in the universe. Even the rain happens when there is a pressure variation. Cloud go from high pressure to low pressure. So kumbhak is a mechanism to change the pressure ecosystem of your body.
देखिए, मैं बहुत आसानी से समझने वाली भाषा में बात कर रहा हूं, मगर आप समझेंगे नहीं इस बात को इतनी जल्दी, क्योंकि आपको इसमें ट्रेनिंग मिली नहीं। द प्रॉब्लम इज यू हैव नेवर बीन सेड कि आप एक्शन कैसे कर, आपका ऑर्गन काम कैसे कर, ये आपको कभी बताया ही नहीं। ये मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं, और शायद मैं बोलूं कितने बार भी आपको समझ कब आएगा जब आप एक्चुअली प्रैक्टिकली कुछ करके देख। तो कुंभक इज दैट मैकेनिज्म थ्रू विच एक्शन हैपन्स। ब्रेथ होल्ड इज वन एस्पेक्ट ऑफ कुंभक। मेकिंग योर बॉडी इन टू अ पोजिशन इज ऑल्सो वन एस्पेक्ट ऑफ कुंभक। देन द फंक्शन ऑफ योर अलग माइंड इज अनदर एस्पेक्ट ऑफ कुंभक। सीधी भाषा में बोलूं तो आपको बीमारी क्यों अलग होती है? आपको बीमारी कब होती है? जब टिश्यूज और ऑर्गन्स ठीक से काम नहीं कर रहे हो। कुंभक वो तरीका है जिससे उनके एफिशिएंसी को बढ़ाया जा सकता है। स्वामी जी, अनम्यूट कर लीजिए प्लीज। कुंभक वो तरीका है जिससे आपके ऑर्गन्स काम करते हैं। कुंभक वो तरीका जिससे आपका शरीर काम करता है। और आपकी न्यूरोमस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम क्या है? जहां पे एक्शन या किसी कामकाज में डिफिकल्टी आ रही, तो इसको कुंभक से हम सुधार सकते हैं, इसको बिल्कुल ठीक कर सकते। ओके, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम श्वेता मैम। विल इट हेल्प इन प्रिवेंटिंग स्पाइन सर्जरी फॉर सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस? माय हस्बैंड्स नर्व इज कंप्रेस्ड, डॉक्टर इज एडवाइस सर्जरी। सी, वन ऑफ द थिंग यू नीड टू अंडरस्टैंड इज वाई द नर्व गॉट कंप्रेस्ड, है ना? तो इसको आसानी से समझने के लिए मैं एक एग्जाम्पल और एक प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट करने के लिए आपको बोलूंगा। कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, मगर आप जानते हैं कि ऐसा करने से क्या रिजल्ट होगा। सो इफ यू टेक 33 स्टोन्स, फ्लैट स्टोन्स, राउंड फ्लैट स्टोन्स, ड्रिल अ होल इन बिटवीन एंड पुट अ रोप, तो अगर उसको खींचेंगे आप ऊपर से और नीचे से, तो वो सारे स्टोन्स अलाइन हो जाएंगे, एक स्थिति में आ जाएंगे। अगर ये आपका ऊपर और नीचे का खींचने का जोर कम हो जाएगा, तो स्लाइड करेंगे एक दूसरे के ऊपर, दबाव डालेंगे और नर्व कंप्रेशन होगा। तो ऊपर खींचने की शक्ति शरीर की होती है, जिसे कहते हैं ऊपर उठाने की शक्ति, इसे कहते हैं उदान शक्ति। और नीचे अपने आप को एस्टैब्लिश करने की भी एक शक्ति होती है, ऐसे कहते हैं अपान शक्ति। तो जब ये उदान और अपान शक्ति आपकी कमजोर हो जाती है, तभी नर्व कंप्रेशन होता है। सभी में तो नहीं होता ये, है ना? कुछ लोगों में ये सर्वाइकल रीजन में नर्व कंप्रेशन होगा, कुछ लोगों में ये लंबर रीजन में नर्व कंप्रेशन होगा, प्रकृति के हिसाब से उसके शरीर के। मगर ये है क्यों? उदान शक्ति और अपान शक्ति का वीक हो जाना। अच्छा, एक बात और, इसका मतलब क्या होता है उदान शक्ति का इन टर्म्स ऑफ प्रैक्टिकल एप्लीकेशन इन द बॉडी, शरीर में प्रैक्टिकल एप्लीकेशन का एग्जाम्पल बता सकते, क्या बता सकते हैं? मैं आपको एक फॉर्मूला दे रहा हूं, ऐसे ही फॉर्मूले से हम ये प्रोग्राम डिजाइन करते। लाइक फॉर एग्जाम्पल, अपान, अपने शरीर को स्थापित करने की शक्ति बढ़ानी है, तो जितनी लंबी आप सांस लेते हैं उससे 4 गुना ज्यादा आप होल्ड करने की शक्ति बढ़ा लीजिए, आपकी अपान शक्ति बढ़ जाएगी। लेकिन उदान शक्ति कब बढ़ेगी? 4 गुना होल्ड कर रहे हैं, सपोज 10 सेकेंड का आप इनहेल करते हैं, 40 सेकेंड का होल्ड करना पड़ेगा। लेकिन इस होल्ड को करने के बाद, 20 सेकेंड का इजी एक्सहेलेशन करने के बाद आप रोक सकेंगे अगर, तो आपकी उदान शक्ति बढ़ेगी। अगर ये प्रैक्टिस करेंगे तो ये उदान अपान शक्ति जैसे ही बढ़ेगी, आपके स्पाइन में स्ट्रेंथ आ जाएगा। दूसरा पार्ट इसका, स्पाइन को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए हम इसमें, इसके अंदर कुछ हठकुंभक करते हैं, ठीक है? आपके बॉडी को मूव करके सांस रोकना पड़ता है एक स्थिति में, जिससे स्पाइन का स्ट्रेंथ आता है। तो अगर स्पाइन का स्ट्रेंथ लेके आते हैं, उदान और अपान को इम्प्रूव कर पाते हैं, तो आप क्या देखेंगे कि वो जो पिंचिंग, नर्व पिंचिंग हो रही थी, वो कम हो जाएगी, स्पाइन में स्ट्रेंथ आ जाएगा। आगे चल के स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम या स्पाइन से रिलेटेड इशू नहीं आएंगे। तो फंडामेंटली मैं कहना क्या चाह रहा हूं कि आपको ठीक कोई सर्जरी नहीं कर सकते, ये बात आप
आपको गांठ बांधनी पड़ेगी, समझना पड़ेगा। कोई दवाई आपको ठीक नहीं कर सकती। अगर दवाई खा के भी आप ठीक हो गए हैं तो आपके शरीर ने ही किया, दवाई ने नहीं किया। कोई मेडिसिन आपको ठीक नहीं कर सकती। देर इज नॉट नॉट इवन अ सिंगल प्रूफ ऑफ दैट इन द लास्ट 100 ईयर्स। 100 साल में किसी एक इंसान का आर्थराइटिस, रूमेटॉइड, स्पाइन इश्यू दवाई खा के ठीक नहीं हुआ, सर्जरी करके ठीक। तो ये फंडामेंटल स्ट्रेंथ फैक्टर्स हैं आपके शरीर के, इसको अगर स्टैब्लिश करेंगे तो ऑब्वियसली, और बहुत आसानी से भी कभी कभी ऐसा होता है कि बहुत जल्दी आप ऐसी प्रॉब्लम से निकल सकते हैं। अदरवाइज सर्जरी एडजस्टमेंट है, ट्रीटमेंट नहीं। मेडिसिन तो कोई भी ट्रीटमेंट नहीं है ना। 100 साल में मुझे एक भी प्रूफ दिखा दीजिए न्यूरोमस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम का, एक भी प्रूफ, एक भी इंसान ठीक। तो मेडिसिन केवल पेन किल कर सकती है, पेन को दबा सकती है, आपको थोड़ा एक ऐसे मोड में ला सकती है जहां आपको वो सेंस ना हो पेन का, फील ना, मगर आपका शरीर उससे ठीक नहीं है। ठीक है ना। एक तरीके से शरीर को बेहोश करके अगर आप सोचते हैं कि आपने ट्रीटमेंट कर दिया तो ये गलत फहमी है। देयर इज नॉट इवन अ सिंगल प्रूफ इन द लास्ट 100 ईयर। 100 साल में एक प्रूफ दिखा दीजिए। सो मेडिसिन आपको ठीक नहीं करेगा। जरूरत पड़े बहुत तो मेडिसिन ले सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि 1 साल के अंदर किसी न किसी तरीके से अपने आप को एम्पावर करके मेडिसिन से निकल जाए। दूसरा पार्ट, ये जो आपके फंडामेंटल रिकवरी स्ट्रेंथ है बॉडी का, मेटाबॉलिक स्ट्रेंथ है, इम्यून स्ट्रेंथ है, रीजेनरेशन स्ट्रेंथ है, ये जितने भी स्ट्रेंथ फैक्टर्स हैं बॉडी के, ये कुंभक से इम्प्रूव होते हैं और आपकी प्रॉब्लम को रिवर्स किया जा सकता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम शुभदा मैम। कैन इट क्योर टिनाइटिस? अच्छा, टिनाइटिस एक्चुअली में है क्या? अगर आप इसको समझने की कोशिश करेंगे, हाउ साउंड गेट्स क्रिएटेड इन, साउंड आपके कानों में कैसे पैदा होता है? ये हमेशा प्रेशर के जरिए पैदा होता है। ठीक है ना। जब भी एक प्रेशर, हवा का प्रेशर बनता है तो ईयर के ड्रम जो है वो वाइब्रेट करते हैं, वो साउंड आपके सेंसेशन में, माइंड में वो साउंड का सेंसेशन, बट बेसिकली वो प्रेशर है एक तरीके का, प्रेशर वेरिएशन। साउंड का मतलब प्रेशर वेरिएशन है। कोई भी जगह पे जाके पढ़ लीजिए, गूगल करके पढ़ लो, ये आपको मिलेगा। टेनाइटिस का मतलब होता है कॉन्टिन्यूस साउंड का क्रिएट होना, यानी प्रेशर का जो इकोसिस्टम है वो खराब हो गया। अब आप प्रेशर के इकोसिस्टम को किसी मेडिसिन से ठीक नहीं कर सकते, उसको प्रेशर से ही ठीक कर सकते हैं। कुंभक अपने शरीर में एक तरीके का प्रेशर क्रिएट करने का मेथड है, मैकेनिज्म है। तो कुंभक से टिनाइटिस ठीक होता है। हमारे पास ऐसे लोग हैं जिनके टिनाइटिस ठीक हो गए कुंभक करने से। नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इज जेबीएन सेज, व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन स्ट्रेस, मेंटल ट्रॉमा, मसल टाइटनेस ऑन वन साइड, हाउ कैन इट बी करेक्टेड थ्रू कुंभक? अगर मैं आपको बता दूंगा तो गारंटी दो कि आप ये कुंभक करना शुरू करें। देखिए, मैं आपको बता रहा हूं, बहुत आसानी से समझा रहा हूं, और एक बात और जान लीजिए, मैं आपको कारण बता रहा हूं, रीजन बता रहा हूं। ये रीजन आपको गूगल कर लीजिए, नहीं मिलेगा। ये किसी और दवाई की किताब में, मेडिसिन की किताब में, मेडिकल, जिसे आप आज के टाइम पे जिस तरीके से ट्रीटमेंट हो रहा है उस किताब में नहीं मिलेगा। लेकिन इसे आप भी समझ सकते हैं बहुत आसानी से। स्ट्रेस का मतलब क्या होता है, जरा ध्यान दीजिए, मैं आपको कुछ बता रहा हूं। मसल का टेंशन का मतलब क्या होता है, ठीक है ना। स्ट्रेस, मसल टेंशन का मतलब क्या होता है? मसल को आप टेंस कैसे कर सकते हैं, ये बताइए। मसल को टेंस कैसे कर सकते हैं आप बिना सांस रोके मसल को टेंस कर सकते हैं क्या? आपको कहीं ना कहीं सांस रोकना पड़ेगा, कुंभक करना पड़ेगा।
कुंभक इज अ फैक्टर थ्रू विच मसल गेट्स टेंस्ड। अगर ये कंट्रोल आपका खो गया तो मसल अपने आप टेंस होने की कोशिश करेगा सिचुएशन टू सिचुएशन। दूसरी बात, स्ट्रेस, जिसे आप स्ट्रेस कहते हैं, वो है क्या? बेसिक, क्या स्ट्रेस को कोई डिफाइन कर सकता है? क्या एक सिचुएशन में 10 लोगों को रखें तो क्या सबको स्ट्रेस होगा? ये स्ट्रेस वर्ड तो बहुत यूज कर रहे हैं मगर स्ट्रेस को हम डिफाइन भी नहीं कर पा रहे, इसका फायदा क्या? और हमारे पास में कोई सोल्यूशन भी नहीं आ रहा। तो स्ट्रेस का मतलब क्या होता है, मैं आपको एक क्लियर सेंस में बता रहा हूं, एक क्लियर तरीके से बता रहा हूं। एक सिचुएशन को अगर आप नहीं झेल पाते, व्हेन यू आर नॉट एबल टू टॉलरेट अ पर्टिकुलर सिचुएशन, दैट इज कॉल्ड एज अ स्ट्रेस फैक्टर। आपके ऊपर स्ट्रेस आ गया, झेलने की क्षमता और स्ट्रेस सीधा सीधा रिलेटेड। अगर आप झेलने की क्षमता बढ़ा दें तो आप किसी भी सिचुएशन को झेल जाएंगे, स्ट्रेस नहीं होगा। और अगर टॉलरेंस कम है आपके बॉडी में तो किसी छोटी से छोटी आसान से आसान सिचुएशन में भी स्ट्रेस होगा। झेलना किसे कहते हैं, टॉलरेट करना किसे कहते हैं? जस्ट लिफ्ट 10 kg वेट, 10 किलो का वेट उठाओ, टॉलरेट करो। हाउ डू यू डू दैट, कैसे करते हैं? यू होल्ड योर ब्रेथ एंड लिफ्ट योर वेट, इजंट इट? जरा उठाने की प्रैक्टिकल अगर आप नहीं करेंगे कोई एक्सपेरिमेंट तो आप कैसे समझेंगे बकर? आपको भी मालूम है जब भी कोई वेट उठाते हैं तो आप सांस रोक लेते हैं, ज्यादा वेट उठाना, ज्यादा सांस रोकनी पड़ती। ये टॉलरेंस फैक्टर है कुंभक आपके बॉडी का। अगर कुंभक करके आप अपने शरीर का टॉलरेंस बढ़ा देते हैं तो स्ट्रेस कम होगा ही होगा, और कुछ भी कर लीजिए स्ट्रेस कम नहीं होगा। दिस इज अ गारंटी, राइट इट इन अ स्टैम्प पेपर। आप चीजों को सही डिफाइन ही नहीं कर, आप ही नहीं कर रहे, आपको जो गूगल में पढ़ाया जा रहा है, जो डॉक्टर्स कह रहे हैं, वो ही डिफाइन नहीं करता। दे डोंट नो व्हाई आर्थराइटिस हैपेंस, दे डोंट नो व्हाई रूमेटॉइड ऑटोइम्यून डिसऑर्डर हैपेंस, दे डोंट नो व्हाई माइस्थीनिया ग्रेविस एंड थिंग्स लाइक दैट, लॉक जॉ, ये क्यों होता है? न्यूरो डिजनरेशन आज के टाइम पे क्यों बढ़ गया, उनको मालूम ही नहीं। स्ट्रेस फैक्टर बोल देने से स्ट्रेस कम नहीं हो जाएगा, है ना? और स्ट्रेस को डिफाइन करने में 50 चीजें बोलते हैं, लाइफस्टाइल अच्छा नहीं है जी, एक्सरसाइज नहीं करते हो जी, स्मोकिंग करते हो, ड्रिंकिंग करते हो, जैसे आपके परदादा स्मोकिंग करते ही नहीं थे, 100 साल जीते थे। तो आपके बॉडी का टॉलरेंस, वी आर मिसिंग द पॉइंट, ये अगर बढ़ाएंगे, विच इज द प्रेशर इकोसिस्टम ऑफ योर बॉडी, आपके बॉडी का जिसे आप माइंड कहते हैं, इट इज अ प्रेशर इकोसिस्टम ऑफ योर बॉडी। तो प्रेशर इकोसिस्टम को करेक्ट करेंगे तो मेंटल इश्यूज कोई भी करेक्ट हो जाएगा, फिजिकल इश्यू कोई भी करेक्ट किया जा सकता है। तो इन सब का कोर पीछे अगर जाए, मसल जो स्टिफ हो रहा है, इसमें और 2-3 कारण है, मगर कितने भी कारण मैं आपको बता दूंगा आप ठीक तो नहीं हो। आई कैन टॉक अबाउट दीज थिंग्स फॉर वीक्स, बट आप ठीक नहीं होंगे, ये भी पक्का कर लीजिए। तो स्ट्रेस, मसल का कंट्रोल खत्म हो जाना, इवन न्यूरो कंट्रोल खत्म हो जाना, मेटाबॉलिज्म वीक हो जाना, इम्यूनिटी का वीक हो जाना, ये सब कुंभक से रिलेटेड है और कुंभक से ठीक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन। या नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम मुदित भरतवाज। आई एम सफरिंग फ्रॉम ऑटोइम्यून डिजीज दैट इज एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस। डॉक्टर हैज एडवाइज मी फॉर बायोलॉजिकल्स दैट मे रिड्यूस माय इम्यूनिटी। काइंडली सजेस्ट मी योर कुंभक वर्क्स। It is not my kumbhak, first of all. It is your kumbhak because you are doing it day in and day out. बचपन से कुंभक कर रहे हो, केवल ध्यान नहीं गया आपका। So it is not my kumbhak. I am just giving you a formula to correct a deviation in your body, correct a weakness in your body, correct a disease in your body. मैं केवल आपको formula बना के दे रहा हूँ, चाहे आप भी चाहें तो formula बना सकते हैं। तो कुंभक आपके शरीर का action mechanism है, ये बात आप मान लीजिए। मेरा कुंभक नहीं है, ये किसी का कुंभक नहीं है, ह्यूमन मैकेनिक्स का कुंभक। दूसरी चीज, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर। हाउ टू अंडरस्टैंड ऑटो इम्यून डिसऑर्डर? आई कैन मेक यू अंडरस्टैंड ऑटो इम्यून डिसऑर्डर इन मेनी मेनी वेज। आई विल जस्ट चूज 3 वेज, 3 तरीके से आपको बताओ।
पहला, फर्स्ट, आपके बॉडी में मेटाबॉलिज्म का वीकनेस होने की वजह से ऑटोइम्यून डिसऑर्डर होता है। मेटाबॉलिक वीकनेस का मतलब क्या होता है? इफ योर बॉडी इज नॉट एबल टू यूटिलाइज फूड प्रॉपरली, अगर आपका शरीर भोजन को सही इस्तेमाल नहीं कर पाएगा तो मेटाबॉलिक वीकनेस आएगा। अपने दादा दादी नाना नानी को याद कीजिए, वो शरीर से कितना जोर लगा सकते थे, आप कितना लगा सकते, तो आपका मेटाबॉलिक वीकनेस आ गया। तो इम्यूनिटी हमेशा बढ़ेगा प्रोटेक्ट करने के लिए आपको, पहला फैक्टर ऑटोइम्यून डिसऑर्डर। दूसरा, द सेकेंड वे टू डिफाइन ऑटोइम्यून डिसऑर्डर इज प्रकृति विकृति का इम्बैलेंस हो जाना, रीजेनरेशन डीजेनरेशन आपका आपके शरीर में इम्बैलेंस होगा तो ऑटोइम्यून डिसऑर्डर कहलाता है। रीजेनरेशन मेटाबॉलिज्म स्ट्रांग होगा तभी हो पाएगा, तो मेटाबॉलिज्म वीक हुआ, रीजेनरेशन और डीजेनरेशन आपके शरीर का बिगड़ गया और ऑटोइम्यून डिसऑर्डर। तीसरी चीज, इनहलेशन और एक्सहलेशन आपके ब्रेथ में अगर बिगड़ जाए, इनहलेशन एंड एक्सहलेशन, हम इसे बहुत बार इस प्रोग्राम में, इस वेबिनार में भी बोलते हैं कि इजी एक्सहलेशन, दैट मींस इनहलेशन का कम से कम डबल एक्सहलेशन। अगर ये बैलेंस, ये स्ट्रेंथ आपके शरीर में है तो आपके शरीर का मेटाबॉलिज्म स्ट्रांग होगा, इम्यूनिटी स्ट्रांग होगा बैलेंस में। अगर नहीं होगा इनहलेशन और एक्सहलेशन का बैलेंस, तो ऑटो इम्यून का भी बैलेंस या इम्यूनिटी का भी बैलेंस नहीं होगा, बैलेंस नहीं हुआ तो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर। तीन तरीके से मैंने इसको बताया, मैं और तरीके से इसको बता सकता हूं, लेकिन एक बात समझ जाइए कि आपका शरीर कभी भी गलत काम नहीं करता। अगर ये इम्यून सिस्टम को हाइपन अप या हाइटन अप कर रहा है, बढ़ा रहा है, तो आपके शरीर में रिस्क है। सबसे बड़ा रिस्क आपके शरीर का मेडिसिन है। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर दुनिया में बढ़ रहे हैं, अगले 5 से 10 साल में एपिडेमिक की तरह बढ़ जाएंगे, क्योंकि आप बचपन से मेडिसिन खा रहे हैं, केमिकल मेडिसिन सबसे बड़ा कारण, केमिकल प्रोडक्ट्स दूसरा कारण, क्योंकि योर बॉडी इज नॉट डिजाइन फॉर केमिकल इनटेक। आपको इतनी बात समझ में आती है क्या? पेट्रोल की गाड़ी में डीजल नहीं डालते हैं क्या? आपका शरीर केमिकल खाने के लिए डिजाइन हुआ था? अगर नहीं हुआ था तो अब कॉमन सेंस कहाँ गया? दूसरा, फूड, डिविएटेड फूड, हाइब्रिड इनऑर्गेनिक प्रोसेस जेनेटिकली मॉडिफाइड। तीसरा, डिविएटेड एनवायरनमेंट। ऑटोइम्यून डिसऑर्डर सभी को होने ही वाला है। इसका मतलब क्या हुआ? कौन बचेगा? जिसका टॉलरेंस ज्यादा है, झेलने की क्षमता ज्यादा। कुंभक आज के समय पे सबके लिए इतना जरूरी है जितनी जरूरी कोई और चीज नहीं। तो अगर आपको ऑटोइम्यून डिसऑर्डर से निकलना है तो टॉलरेंस बढ़ाएंगे तो निकल जाएगा, मेटाबॉलिज्म इंप्रूव करेंगे तो निकल जाएगा, इनहलेशन एक्सहलेशन यानी कुंभक करेंगे तो निकल जाएगा, रीजनरेशन और डीजनरेशन को बैलेंस करेंगे तो भी ये ठीक हो जाएगा। मैं और तरीके बता सकता हूँ इसको ठीक करने के, मगर मेरे ख्याल से इतना काफी है अभी के लिए। Okay, next question is from Naresh Sahani, sir. Please clarify the difference between Anulom Vilom Pranayam, Bhastrika and Kumbhak therapy, and how Kumbhak is better than conventional Pranayam. So we are not teaching you Pranayam. So what is the commonality between Pranayam and Kumbhak? There is no commonality. Pranayam will give you Samadhi. कोई भी योगा की किताब उठाओ, उसका एंड प्रोडक्ट देखो, क्या मिलने वाला है उससे? समाधि, मोक्ष, मुक्ति, एनलाइटनमेंट, सेल्फ रियलाइजेशन, निर्वाण, कैवल्य। इनमें से कुछ भी चाहिए आपको, आप प्लीज योगा प्राणायाम करिए, हम आपको नहीं रोक रहे हैं। आपको हेल्थ चाहिए, आप कुंभक करना पड़ेगा। सो मुक्ति चाहिए, योगा करो, दुनिया से निकलना है योगा करो, समाधि चाहिए योगा करो, हेल्थ चाहिए कुंभक करो, 180 डिग्री ऑपोजिट। ऊपर जाना है योगा करो, नीचे रहना है कुंभक करो। सो व्हाट इज द डिफरेंस और व्हाट इज द कॉमन थिंग? देयर इज नथिंग कॉमन। ठीक है, प्राणायाम भी आपकी ब्रेथ को यूज करके होता है। प्राणायाम का एक मतलब होता है वेयर यू आर बेसिकली ट्राइंग टू बैलेंस द अपान एंड उदान सो दैट यू कैन ईजिली लीव द बॉडी। ठीक है ना, कोई भी 20 योग उपनिषद है, षट दर्शन समुच्चय, घेरण संहिता, पतंजलि योग सूत्र, कोई भी उठा लो ना,
उसमें से एंड रिजल्ट देखो, योगा करने से क्या मिलेगा आपको, इसके बारे में मैं और भी बात कर सकता हूँ। बट उससे क्या सर, आपको चाहिए क्या, आपको मुक्ति चाहिए, मोक्ष चाहिए क्या, आपको हेल्थ चाहिए, कुंभक करना पड़ेगा। सो कुंभक इज कंप्लीटली अपोजिट टू योगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम दिव्या मैम। कैन इट हेल्प विथ हॉर्मोनल इश्यूज एंड इरेग्युलर पीरियड्स? देखिए, हॉर्मोनल इश्यूज क्यों आते हैं, मैं इसके बहुत तरीके से कोरिलेशन कुंभक के साथ में आपको बता। हॉर्मोन्स फर्स्ट थिंग, पहली तरीका समझने का, हॉर्मोन्स हमेशा एंडोक्राइन ग्लैंड्स में स्टोर होता है, ठीक है ना, वो ग्लैंड्स में स्टोर होता है यानी थैलियों में स्टोर। अगर आपके शरीर का प्रेशर, इकोसिस्टम, प्रेशर बनाने का की प्रक्रिया अगर ठीक है तो हार्मोन प्रॉपर रिलीज होगा। प्रेशर बनाने की प्रक्रिया ठीक नहीं है, हार्मोन प्रॉपर रिलीज नहीं होगा। पहला पर हार्मोन को शरीर में घूमने के लिए दोबारा से प्रेशर चाहिए। अगर आपके शरीर का प्रेशर इकोसिस्टम ठीक होगा तो हार्मोन फ्लो या हार्मोन शरीर में ठीक जगह पहुंच पाएंगे, नहीं प्रेशर इकोसिस्टम ठीक होगा तो नहीं पहुंच पाएंगे। तीसरा चीज, इमोशनल एस्पेक्ट हार्मोन के साथ में डायरेक्टली रिलेटेड है, दोबारा से इमोशन के साथ में माइंड आपका रिलेटेड। माइंड क्या है, प्रेशर इकोसिस्टम ऑफ द बॉडी। अगर इसे ठीक करेंगे तो मेंटल इश्यूज, इमोशनल इश्यूज, हार्मोनल इश्यूज, फ्लो फैक्टर इन द बॉडी, प्रोडक्शन ऑफ हार्मोन इन द बॉडी, बैलेंस ऑफ हार्मोन इन द बॉडी, ये सारी चीजें ठीक होंगी। वरना तो आप कुछ भी करते रह जाइए, दवाई खा के तो ठीक हुआ नहीं आज तक किसी का, ये इनफैक्ट ये तो बहुत खराब हो रहा है। ओके, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम iPhone 6, एट्रोफी ऑफ द ब्रेन। एट्रोफी ऑफ द ब्रेन, मैं इसे समझाने की तरफ में नहीं जाऊंगा क्योंकि ये एक अपने आप में बहुत बड़ा सब्जेक्ट, लेकिन मैं इसको ठीक करना बता सकता। डायरेक्टली कोई भी मेडिसिन आपके ब्रेन में नहीं पहुंच पाती, क्या मालूम है आप, हमेशा ब्लड ब्रेन बैरियर, ब्रेन नहीं चाहता कि आप उसका नुकसान करें किसी भी तरीके से, तो कोई भी यूजुअली मेडिसिन ब्रेन तक नहीं पहुंच पाती, उसे रोक दिया जाता है। मगर उस तक अगर जबरदस्ती पहुंचाया जाए तो हमेशा ब्रेन का डैमेज ही होता है। एक तरीके से एट्रफी अगर हम कहते हैं तो स्ट्रक्चरल डिविएशन मान लीजिए या फंक्शनल डिविएशन मान लीजिए। स्ट्रक्चरल डिविएशन और फंक्शनल डिविएशन दोनों साथ में ही जुड़े हुए। अच्छा, कुछ कुछ प्रूफ दिखा के मैं बताऊंगा कि ये कैसे ठीक हो सकता। न्यूरोप्लास्टिसिटी यानी नर्व का रीजनरेट होना, ये एक पॉसिबिलिटी है, आप गूगल करके देखो। लेकिन कैसे, ये अभी बाकी थेरेपीज को नहीं मानते। कुंभक डायरेक्टली वो तरीका है जो आपके ब्रेन पे काम करता है। हमने ऐसे लोग जिनके ब्रेन में डैमेज हुआ, जैसे ब्रेन में एक खून का क्लॉट आ गया, स्ट्रोक आ गया, हमने देखा कि जो कुंभक कर रहे हैं उनको स्ट्रोक से पैरालिसिस नहीं होता, कभी भी स्ट्रोक का नुकसान भी नहीं होता। अगर पैरालिसिस है तो सेंसेशन वापस आ जाते। नाउ दिस इज अ मिरेकल। अगर आज के थेरेप्यूटिक करंट डिस्पेंसेशन की बात करें, एलोपैथी की बात करें, उनके हिसाब से न्यूरोप्लास्टिसिटी बहुत नई चीज है, मगर उनको कुछ समझ में नहीं आता ये होता कैसे। ब्रेन के साथ में सबसे ज्यादा इश्यूज जो है, जो होते हैं, वो एलोपैथी ट्रीट नहीं कर सकता, इंक्लूडिंग पार्किंसन। ब्रेन के साथ में डीजेनरेटिव कोई भी इश्यू, स्पाइन और ब्रेन के साथ में न्यूरो डीजेनरेटिव इश्यू को एलोपैथी ट्रीट नहीं कर सकता, जबकि वो इस बात को मानता है कि रीजेनरेशन हो सकता है। रीजेनरेशन कैसे हो सकता है,
जब आपके शरीर के स्टेम सेल्स को सही ट्रिगर दिया जाए, और कुंभक कुंभक आपके शरीर का एपिजेनेटिक ट्रिगर है, वो स्टेम सेल्स अपने नर्वस सिस्टम को, बाकी जगह ऑर्गन्स को रीजनरेट होने में मदद कर, ठीक है। तो कुंभक से हमने ये रीजनरेशन देखा है और हमने न्यूरोप्लास्टिसिटी देखा है, हमने कुंभक से लोगों के डिमेंशिया को ठीक होते हुए देखा है, डिमेंशिया ठीक हो जाता है, भुलक्कड़पना, जो याद नहीं रहती कोई चीजें, नींद नहीं आ पाना जो माइंड के साथ में रिलेटेड है, वो हमने ठीक होते हुए देखा है। माइंड और आपकी बॉडी, ब्रेन आपकी बॉडी का हिस्सा है, माइंड ब्रेन का ही एक सटल पार्ट है, प्रेशर इकोसिस्टम। तो कुंभक से हमने ये चीज ठीक होते हुए देखी है, इम्पैक्ट होता है, इसके ऊपर हम रिसर्च कर रहे हैं, हम ऐसे मेथड्स डिजाइन करना चाहते हैं जिससे जल्दी रिजल्ट मिले, लेकिन कुंभक से रिजल्ट तो 100% मिलेगा ही मिलेगा। आपकी कंडीशन के ऊपर भी है, कितनी रिकवरी होती है, आपकी एज फैक्टर के ऊपर भी डिपेंड करता है, मगर रिकवरी का मेथड कुंभक ही है। ये एक चीज मतलब आपको समझना पड़ेगा, आज नहीं तो कल। व्हाई डज गवर्नमेंट नॉट प्रमोट कुंभक? तो गवर्नमेंट से पूछना चाहिए ना आपको, मुझसे क्यों पूछ रहे हो? आई एम रेडी। आयुष मंत्रालय को हमने अप्रोच किया, दे सेड कि हमारे ना बहुत प्रोटोकॉल होते हैं, तो उससे ना इसको अगर हमारे को थेरेपी की फॉर्म में बनाना भी, अगर हम उसको एक तरीके से माने कि हाँ ये थेरेपी है और उसको इंट्रोड्यूस भी करें, तो भी 10 साल, 15 साल, 20 साल लग जाएंगे प्रोटोकॉल की वजह से। तो आप जो कर रहे हैं बहुत करीब, आयुष मंत्रालय हमें एक तरीके से नॉट इन रिटर्न बट पीछे से जानता है कि हम क्या कर रहे हैं, वो हमको अप्रिशिएट भी करते हैं, बट वॉट दे आर सेइंग इज बिकॉज वी आर सेइंग कुंभक इज अ पार्ट ऑफ आयुर्वेदा, कुंभक जो योगा का पार्ट है वो हम नहीं करवा रहे हैं। तो कह रहे हैं आयुर्वेद में, क्योंकि ये लुप्त हो चुका है, 92% ऑफ आयुर्वेद लुप्त हो चुका है, तो हम कैसे इसको स्टैब्लिश करेंगे? अगर स्टैब्लिश भी करना होगा तो बहुत समय लग जाएगा, तो आप गवर्नमेंट को समझाओ, आप काम करो इस तरफ में, व्हाई डोंट यू वर्क, आप करिए। मगर ऐसा तो नहीं है कि हम गवर्नमेंट को जाके बोलेंगे ये करो ये करो, नहीं, हम तो लोगों को ठीक करेंगे ना, हम क्यों चाहते हैं कि गवर्नमेंट हमारे को रेकमेंड ना करे, रेकमेंड। वी आर नॉट हेयर टू वू द गवर्नमेंट, है ना, उनको चापलूसी करने के लिए हम यहाँ नहीं बैठे हैं, हम लोगों को की लाइफ को सुधारने के लिए बैठे हैं। गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज नहीं करे, नहीं रिकॉग्नाइज करे, आपकी हालत सुधरेगी आपको करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन। Okay, the next question is Anuraga Mai ma'am, can Kumbh cure fibromyalgia? फाइब्रोमाइल्जिया कुंभक कैन क्योर? फाइब्रोमाइल्जिया इसलिए होता है क्योंकि आप, वन, मेटाबॉलिज्म वीक है, सेकंड फैक्टर वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ऑफ योर बॉडी इज लेस, थर्ड फैक्टर आपके बॉडी का टेम्परेचर इकोसिस्टम खराब हो गया। तीन चीजें बताया मैंने, इसको समझ पा रहे हैं? नहीं समझ पा रहे हैं तो एक और तरीके से बता देता हूं, आप पेड़ की एक टहनी तोड़ लीजिए, पेड़ की एक टहनी तोड़ लो और उसको ऐसे बेंड करके देखो कितना बेंड होता है, बहुत लचीला होगा, इट बी वेरी फ्लेक्सिबल। लीव इट फॉर 3-4 वीक्स इन द सन, धूप में उसे 3-4 हफ्ते छोड़ दो, हार्ड हो जाएगा। क्यों हार्ड हो गया? पानी गया, पानी उड़ गया, फाइब्रोमाइलिया पानी उड़ गया आपके शरीर का, मसल्स हार्ड हो गए, मेटाबॉलिज्म वीक हो गया, क्योंकि दवाइयां खा रहे हो आप, केमिकल दवाइयां खा रहे हो बचपन से, फाइब्रोमाइलिया तो होगा ही, सबको ही होने वाला है। कोई भी केमिकल मेडिसिन डिहाइड्रेट करती है आपके शरीर को, पानी निकाल देती है, इसलिए हार्ट अटैक भी सबसे ज्यादा बढ़ गए हैं। पानी जाएगा तो हार्ट अटैक बढ़ेंगे, आप रोक ही नहीं सकते, कितनी अंग्रेजी बोल लीजिए, ग्रीको रोमन वर्ड बोल लीजिए, साइंटिफिक वर्ड बोल लीजिए, दुनिया में सारी बीमारी बढ़ रही है, आज नहीं मानोगे कल मानना पड़ेगा। डायबिटीज बढ़ रहा है, हार्ट अटैक नंबर वन कॉज ऑफ डेथ, कैंसर इंक्रीजिंग एट द रेट ऑफ 12%, फाइब्रोमाइलिया किसी का ठीक नहीं होता, कुंभक से ठीक हो जाएगा। वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ेगी, कुंभक से आपकी बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ेगी, आप ज्यादा अच्छा काम कर पाएंगे, मगर दोबारा से 16 साल के बनने की कोशिश मत कीजिए, अपनी एज में ग्रेसफुल रहें, लाइफ अच्छी रहे, ये ज्यादा जरूरी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन. Okay, next question is Nisreen ma'am's question. If I have deviated septum, can I breathe for Kumbh? डेविएटेड सेप्टम इज नॉट अ प्रॉब्लम. ये आपको थोड़ी गलत फहमी दिलाई गई है, क्योंकि उसकी सर्जरी करने का मौका मिलेगा. सर्जरी भी कर लोगे फिर भी कुछ नहीं होना, है ना. एक नाक तो आपकी खुली होती होगी ना, सांस तो एक नाक से भी ले सकते हैं अच्छे से. तो आपका प्रॉब्लम क्या है? आपका प्रॉब्लम डिविएटेड सेप्टम नहीं, आपका प्रॉब्लम है अपान शक्ति, द स्ट्रेंथ ऑफ इनहेलेशन, द स्ट्रेंथ ऑफ एब्जॉर्प्शन इन द बॉडी, द स्ट्रेंथ ऑफ एसिमिलेशन इन द बॉडी. खींचने की शक्ति, इनहेलेशन स्ट्रेंथ, ये कुंभक से बढ़ेगा. कुंभक से बढ़ेगा तो डिविएटेड सेप्टम से कुछ भी नहीं होता. लोगों के शरीर में बहुत सारे स्ट्रक्चरल इश्यू होते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि वो अपाहिज, सारे अपाहिज हो जाते हैं. ऐसा लग रहा है डिविएटेड सेप्टम को अपाहिज पना बताया जा रहा है, ऐसा नहीं है. डिविएटेड सेप्टम का इशू यूजुअली नहीं होता, ये आपके सांस को खींचने के, लंग का स्ट्रेंथ होता है, एब्जॉर्प्शन का स्ट्रेंथ होता है, वो वीक है. उसको ठीक कर लेंगे डिविएटेड सेप्टम के साथ भी आपकी लाइफ नॉर्मल ही रहेगी. ओके हाँ जी. स्मिता शाह टॉक्स अबाउट स्मिता शाह मैम, कैन कुंभक हेल्प इन मेनिनजियोमास इन ब्रेन? एक्चुअली कैन वी एक्चुअली शी विल टेल अ लिटिल हिस्ट्री, शी हैड स्पोकन टू मी पर्सनली. सो नहीं, स्मिता मैं मैम, अनम्यूट योर सेल्फ. या श्योर, आई हैव अनम्यूटेड. हाँ यस, यू बताइए कैन बताइए. जस्ट अस या नमस्कार स्वामी जी. नमस्कार मेरी जी. बेटी है, हाँ हाँ जी, हाँ मेरी बेटी है, शी इज 47 years ओल्ड. उसको बचपन में ल्यूकेमिया था, तो शी वेंट थ्रू कीमोथेरेपी एंड रेडिएशन एट द एज ऑफ 4. और अभी 40 साल तक तो एवरीथिंग वाज ओके, वेरी हाईली एजुकेटेड एंड शी वाज वर्किंग एज अ टीचर एंड ऑल. और अभी 3 साल पहले 21 में, 2021 में सडनली शी लॉस्ट वन आई विजन. तो सब किया तो पता चला कि उसके पूरा ब्रेन उसका मेनिंजियोमास, माने इट्स अ बिनाइन ट्यूमर, जो कैंसर जैसा नहीं कि जो शरीर के दूसरे हिस्सों में फैले, लेकिन इट स्प्रेड्स ओनली इन द ब्रेन. और ब्रेन में फैलते फैलते फिर इट कंप्रेसिस द नर्व. सो देख, दो तीन साल पहले एक विजन गई. अब मैं आपको थोड़ा बता देता हूं, ये ब्रेन में इसलिए फैलता है क्योंकि ये मेनिंजेस कहते हैं, जो जो स्कल है ना, स्कल के नीचे एक लेयर है स्किन की, उसको मेनिंज, वही प्रोटेक्टिव लेयर है, उसको मेनिंजेस कहते हैं. मेनिंजोमा मतलब उसमें सूजन आ गया, उसमें गांठ बन, तो मेनिंजेस, मेनिंजेस ब्रेन में ही होते हैं, इसलिए गांठ तो वहीं बनेगी शरीर में, और मेनिंजेस तो होते हैं, तो मेनिंजियोमा नहीं होगा, बाकी जगह गांठ बनेंगे, उसको तो नाम अलग रख लेंगे, ठीक कुछ भी नहीं करेंगे. मैं आपको ये भी साफ बात बताता हूँ, कीमोथेरेपी इज नॉट अ ट्रीटमेंट. कीमोथेरेपी की वजह से इंसान की लाइफ खराब हो जाती है, रिलैप्स बहुत जल्दी होता है, और रिलैप्स जिस तरीके से होता है, जिसे हम कहते हैं स्टेज 4, एंड स्टेज, इस तरीके से बोलते हैं. तो अभी तो कीमोथेरेपी तो करवा लिया, या आगे भी रोक नहीं पाएंगे क्योंकि इतना बड़ा नैरेटिव क्रिएट किया हुआ है, तो क्या कर सकते हैं? क्या ये मेनिंजियोमा या ट्यूमर या ट्यूमरस कंडीशन ऑफ द बॉडी, क्या इसको ठीक कर सकते हैं? ट्यूमर को आसान भाषा में मैं आपको समझा देता हूं. कोई भी फ्लो, अगर आप उसे एक जगह से रोक लीजिए, सपोज कीजिए एक पाइप में पानी फ्लो हो रहा है और बीच में ब्लॉक आ गया, नीचे जा नहीं पा रहा, तो पानी कहाँ जाएगा? वो घूम जाएगा, वो ऊपर की तरफ जाने की कोशिश करेगा. इसे गुल्म कहते हैं, गुल मतलब गोल हो गया. चाहे वो एयर का फ्लो हो, वाटर का फ्लो हो, न्यूट्रिशन का फ्लो हो, ब्लड का फ्लो हो, लिम्फ का फ्लो हो, शरीर में फ्लो होता रहता. फ्लो रुकेगा तो हमेशा गोल बनेगा वहां पे, वहां गांठ बनेगी, इसे गुल्म कहते हैं. तो गुल्म यानी कि फ्लो रिवर्स होना, इसको अगर ठीक करेंगे तो यही कंडीशन कई लोगों में गुल्म या फिर ट्यूमर बनाती है, यही फ्लो कई लोगों के अंदर एसिड रिफ्लक्स बनाता है,
यही रिवर्स फ्लो कई लोगों के अंदर माइग्रेन बनाता है, यही रिवर्स फ्लो कई लोगों के अंदर पार्किंसन बनाता है, यही रिवर्स फ्लो मेटाबॉलिक डिसऑर्डर क्रिएट करता है, यही रिवर्स फ्लो की वजह से शरीर रिस्क में आता है तो ऑटो इम्यून कंडीशन भी आ सकती है। सिद्ध पद्धति, सिद्ध मेडिसिन, साउथ इंडिया में सिद्ध मेडिसिन एक टाइम पे बहुत प्रैक्टिस किया जाता था, आज के टाइम पे इट इज फॉर नेम्स, एक नाम के ऊपर ज्यादा प्रैक्टिस होता है, वो तो ऑलमोस्ट खत्म हो गया। ये गुल्म का ट्रीटमेंट इनेविटेबल बोला जाता है सिद्ध में कि करना ही चाहिए। तो कैंसर का कोई ट्रीटमेंट है तो गुल्म को सही करना, गुल्म नाश करना कैंसर का ट्रीटमेंट। पार्किंसन का ट्रीटमेंट क्या है? गुल्म नाश करना। किसी चीज का फ्लो अगर रुक गया, आप जूस पी रहे हैं, जूस का पल्प पाइप में फंस गया, आपको निकालना है, कैसे निकालेंगे? चाय की छन्नी में मलाई जम गई, चाय छन नहीं रही, कैसे छानेंगे? आप प्रेशर ही डालेंगे, चाहे मुंह से फूंक के प्रेशर क्रिएट करेंगे या चम्मच से दबा के प्रेशर क्रिएट करेंगे। आप शरीर के अंदर जब प्रेशर क्रिएट करते हैं सही तरीके से, तो गुल्म नाश यानी गुल्म का सीधा होना होता है। ट्रीटमेंट यही है, कुंभक इज द ओनली ट्रीटमेंट फॉर गुल्म। अगर कोई मेडिसिन से ट्रीटमेंट करेंगे तो वीक ट्रीटमेंट है, कमजोर ट्रीटमेंट है, चाहे वो केमिकल से, तो कोई ट्रीटमेंट ट्रीटमेंट होता ही नहीं। केमिकल मेडिसिन इज नॉट अ ट्रीटमेंट एट ऑल। केमिकल मेडिसिन इज अ मेथड टू गेट द होल ह्यूमैनिटी इनटू डिजीज। आयुर्वेदिक मेडिसिन भी वीक काम करते हैं इसमें, नेचुरल मेडिसिन भी कमजोर है इसको ठीक करने में। कुंभक सबसे स्ट्रॉन्ग चीज है इसको ठीक करने में। अगर मैं बोलूं एकमात्र तरीका है, एक ही तरीका है ठीक करने का, तो वो भी गलत नहीं होगा, अतिशयोक्ति नहीं होगी, एग्जाजरेशन नहीं होगा। कुंभक खास करके, क्योंकि कैंसर 12% के रेट से बढ़ रहा है, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर जिन जिन को हो रहा है, और सभी को होना ही है, बच्चों को भी होना, तो सबको कैंसर की कंडीशन आएगी ही, सबको आने वाली है। आप भी आसपास देख सकते हैं, आज से 20-25 साल पहले कितने कैंसर के केस सुने थे, आज कितने के कैंसर कैंसर के केस सुन रहे हैं। 20-25 साल पहले थायराइड सुना था क्या आपने? आज देखो कितने लोगों को थायराइड है। 30-40 साल पहले डायबिटीज सुना था क्या? 30-40 साल पहले आपने ब्लड प्रेशर, हार्ट डिजीज सुना था क्या? आज देखो तो हर हर 10 में से 3 बंदों को, 4 बंदों को ये प्रॉब्लम है ही, हर एक घर में है कहीं ना कहीं, या पड़ोस में देख लोगे तो मिल जाएगा, सबको होने ही वाला है। क्योंकि मैं वापस कह रहा हूं, हम गलत डायरेक्शन में देख रहे हैं। तो केमिकल मेडिसिन कोई भी ट्रीटमेंट नहीं है, ऐसा लगेगा कि वो ट्रीटमेंट है मगर वो आपका नुकसान ही करेगा, फायदा कर ही नहीं सकता। बहुत जरूरत पड़े दर्द निवारण में आप केमिकल मेडिसिन जो यूज करते हो कम यूज करना चाहिए, 1 साल के अंदर अपने शरीर को इस लायक बनाएं कि केमिकल की जरूरत ही ना पड़े। तो गुल्म नाश करना या गुल्म को सीधा करना, ये प्रेशर इकोसिस्टम से होता है, तो ये कुंभक करेंगे तो बहुत फायदा होगा। एक बात और बता दूं मैं, कई बारी हमने शरीर को ऐसा ट्रीटमेंट दिया होता है कि इसका रिकवरी बड़ा मुश्किल हो जाता है, खास करके जब कीमोथेरेपी जैसा मस्टर्ड गैस शरीर के अंदर डाला जाता है, जिससे हिटलर लोगों को मारा करता था, तो आपका शरीर कभी ना वाइंड ऑफ करने लग जाता है, दुकान बंद करता है, कहता है कि जी अब नहीं होगा क्योंकि तुमने बहुत टॉर्चर कर। मैं आपको एक बात बताता हूं, अपनी लाइफ को अगर ऐसे भी अच्छा करना है, 1 घंटे की भी लाइफ अगर बढ़ानी है, कुंभक करना पड़ता है, क्योंकि यही वो 1 घंटा भी आपकी लाइफ बढ़ा सकता है, और कोई ऐसा काम नहीं कर सकता। ये आपका शरीर है जो आपको ठीक कर सकता है, और कोई नहीं कर सकता। आप आज समझे, आज से 5 साल बाद समझे, आज से 10 साल बाद समझे, आप आखिरकार यही चीज आपको समझना पड़ेगा। ओके फ्रॉम हेलो जेबीएन समझे? टू
फ्रॉम जेबीएन देर इज वन हेलो, क्वेश्चन. पीसीओडी बहुत कॉमन है, इसका रीजन क्या हो सकता है? वो सिर्फ मैनेज कर पा रही हूँ, हील नहीं हो रहा है. मैं आपको पीसीओडी की कंडीशन स्टोरी बता देता हूँ, सबको समझ में आएगा, आप लोग बहुत समझदार लोग हो। प्रॉब्लम यह है कि आप कोई कोई वर्ड वर्ड बोलते रहते हो जिसका कोई मीनिंग ना कभी आज तक कोई ठीक हुआ ना कोई आपको मीनिंग समझ, तो आप अपने कॉमन सेंस से समझिए, आप सबको समझ में आएगा। यू आर इंटेलिजेंट एनफ टू अंडरस्टैंड एवरी डिजीज। पॉलीसिस्ट, सिस्ट का मतलब गांठें होती है, बहुत सारी गांठें ओवरी के अंदर, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज, ठीक है। ये सिस्ट कौन बना सकता, ये गांठे कौन बना सकता? कोई भी चीज जो टिश्यू ग्रोथ करे, जो टिश्यू का ग्रोथ करे वो गांठ बना सकता। एक ऐसा हार्मोन आपके शरीर के अंदर है जिसे कहते हैं इंसुलिन, सबने सुना होगा इसका नाम, इंसुलिन। इंसुलिन ग्रोथ हार्मोन है। अब इंसुलिन की कहानी सुन लीजिए, जब भी आप कोई ऐसी चीज शरीर में डालते हैं जो आपका फूड नहीं है तो लोड किस पे आता है? लिवर पे। लिवर आपके शरीर का दूसरा ब्रेन है, इसको मालूम है कि मुझे क्या शरीर में डालना है क्या नहीं डालना। तो जब आप एक पैरासिटामोल की गोली खाते हैं 500 मिलीग्राम, मालूम है आपके शरीर को कितना चाहिए? 5 मिलीग्राम चाहिए। 500 क्यों खा रहे हो? अगर 5 मिलीग्राम चाहिए तो 500 मिलीग्राम क्यों खा रहे हो? क्योंकि 495 मिलीग्राम आपका शरीर बाहर फेंक देगा, क्योंकि इसको मालूम है ये मेरी चीज नहीं है खाने की। आपको अगर आपका गेट कीपर सोसाइटी का पहचानता है तो आने देगा, नहीं पहचानता तो नहीं आने देगा, लेकिन भीड़ ले आओ किसको रोकेगा वो, किस किसको रोकेगा वो? ये टॉर्चर आप करते हैं जब दवाई खाते हैं, मेडिसिन खाते हैं, लिवर के ऊपर ओवरलोड कर रहे हैं। अब लिवर ओवरलोडेड है, आप थका महसूस करते हो, तो क्या आप फ्रेंड को बुलाते हो, इनवाइट करते हो घर पे, मेहमानों को बुलाते हैं? नहीं बुलाते, काम करने से दूर जाते हैं, थोड़ा रेस्ट कर लेंगे, बाद में जब शक्ति आएगी तो काम करेंगे। तो लिवर भी आपका यही कर रहा है, उसको आप इतना ओवरलोड कर रहे हो, जो कहता है इंसुलिन जब आ रहा है अंदर, इंसुलिन कहां गिरता है आपके शरीर का? लिवर में। वो क्या कहता है? नहीं नहीं अभी काम नहीं करना, मुझे थोड़ा ही चाहिए बाकी नहीं चाहिए। तो इंसुलिन ब्लड के थ्रू आपके लिवर में गिरता है, आपके लिवर में इंसुलिन नहीं लिया, कहां रह गया? ब्लड में रह गया। एक फीमेल की बॉडी में ब्लड का बहुत इस्तेमाल किस तरफ में, कहां पे होता है? ओवरी, फेलोपियन ट्यूब, यूट्रस, यहां पे होता है ना ब्लड का इस्तेमाल। अब उस ब्लड के अंदर इंसुलिन है तो वहां पे ग्रोथ करवाएगा, डिविएटेड ग्रोथ क्या करवाएगा? पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज। और क्या करवाएगा? चॉकलेट सिस्ट। और क्या करवाएगा? फेलोपियन ट्यूब ब्लॉकेजेस। और क्या करवाएगा? एक्टोपिक प्रेगनेंसी। और क्या करवाएगा? यूट्रस में ग्रोथ फैक्टर का खराब हो जाना। और क्या करवाएगा? इनफर्टिलिटी। आपको समझ में आ रहा है कहां से आया वो ग्रोथ हार्मोन? क्योंकि आपने बचपन से घर में, आप देख लीजिए सबके घर में दर्द की दवाई, बुखार की दवाई, आप इतना गलत क्यों सोच रहे हो? ये शरीर कभी गलत काम करेगा थोड़ी? ये बुखार करता है वायरस को मारने के लिए, बैक्टीरिया को मारने के लिए, तो आप बुखार नीचे कर देते हो। ये उल्टी करता है, आप उल्टी बंद कर देते हो। ये दस्त करेगा, आप दस्त बंद कर दोगे। सारा बैंक पेट में ही आपने खोल के रखा हुआ है कि कुछ भी निकलने नहीं देना है। दर्द होगा, दर्द बंद कर देंगे। मतलब क्यों? आपका शरीर क्या कोई क्रिमिनल है? ऊपर से इसको साइंस का भी टैग डालते हैं। शरीर को नुकसान करने को हम कहते हैं एलोपैथिक साइंस। वो खुद अपने आप को साइंस नहीं मानते। ये गुलामी की बहुत बड़ी निशानी है।
लगता है गुलामी का हैंगओवर गया नहीं। हर मैजेस्टी का, क्वीन एलिजाबेथ का एजुकेशन सिस्टम आपको बर्बाद करके ही मानेगा, कॉमन सेंस भी खत्म होता है। जब हम बीमारी क्रिएट कर रहे हैं तब ये क्यों नहीं पूछ रहे? जहां पे डायग्नोस्टिक सेंटर में जाते हो, डॉक्टरों के पास में जाते हो, उनसे सवाल क्यों नहीं करते आप? उनसे प्रूफ क्यों नहीं मांगते आप कि एक भी बंदा दिखा दो जिसको ठीक किया आपने? दुनिया में बढ़ क्यों रहा है अगर आप ठीक कर रहे हैं? आप सवाल ही नहीं पूछते। इनफर्टिलिटी दुनिया में बढ़ रही है कम हो रही है बताइए? बढ़ रही है। तो जिससे आपको बीमारी आप पैदा कर रहे हैं, कम से कम उसको कम करना पड़ेगा। आपको आंखें खोलनी पड़ेगी, नहीं तो छोटे बच्चे, छोटी बच्चियों को ये सब प्रॉब्लम हो रहा है थायराइड का, 12 साल की बच्चियों को, 4 साल के बच्चे को इंसुलिन लग रहे हैं, हमारी आंखें कब खुलेंगी? कोई भी चीज आपको ठीक नहीं कर सकती, आपका शरीर ही ठीक कर सकता है। इसको टॉर्चर ना करें, इसकी शक्ति रिकवरी स्ट्रेंथ को वापस करें और ये अपने आप को ठीक करने में सक्षम है। लाखों साल का प्रूफ है हमारे पास में, लाखों सालों का प्रूफ है इस शरीर ने कभी बीमारी क्रिएट नहीं की। ये तो पिछले 100 साल में ही हो रहा है जब टॉर्चर करना शुरू कर दिया आपने। एक लास्ट क्वेश्चन लेंगे फिर मुझे जाना पड़ेगा। ओके, एनीबॉडी फ्रॉम द पार्टिसिपेंट्स हु वुड लाइक टू आस्क द क्वेश्चन? संदीप सर, यू कैन आस्क योर क्वेश्चन। संदीप सर, हेलो, नमस्ते स्वामी जी। नमस्ते। यस संदीप सर, मैम मेरे दो क्वेश्चन हैं। एक तो सर ये है कि मैं दूसरे नंबर से जब मैं ज्वाइन करूंगी तो मैं दूसरे नंबर से करूंगी तो वो मैं कर सकती हूँ। और दूसरी चीज है कि जैसे मैं, मुझे 10 ईयर्स हो चुके हैं, हमारे घर में नो मेडिसिन है, हमने कोई भी एक सिंगल मेडिसिन नहीं ली, नेचुरली हील करते हैं खुद को। तो ये मैं सीखूंगी ना सिर्फ अपने लिए बल्कि अपनी फैमिली के लिए और अपने आसपास के लोगों के लिए, तो क्या मैं इसे सीखकर ये कर सकती हूँ? देखिए, अभी पहली बात ये कि आपके पहला जो, ये बहुत अच्छी बात है कि आप मेडिसिन नहीं ले रहे, नेचुरली हील करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सांस तो आपको इसी एनवायरनमेंट में लेना पड़ेगा जो सबके लिए खराब हो चुका है। बिल्कुल भोजन जी। तो आपको वही करना पड़ेगा जो अवेलेबल है मार्केट में, आप भाग नहीं सकते। एग्जैक्टली सर, मैं ऑलरेडी ऑर्गेनिक मूवमेंट से जुड़ी हुई हूँ और हम इसके ऊपर काम कर रहे हैं, मैं खुद एक ऑर्गेनिक स्टोर चलाती हूँ। हाँ, अब तीसरा पार्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट है, आपके शरीर का एफर्ट मेकिंग एबिलिटी अगर दो जनरेशन देख लिए तो कम हो चुकी है, उसको आप कुछ भी नहीं कर। बिल्कुल, उसको अगर बढ़ाएंगे तो ऑर्गेनिक फूड भी काम करेगा, वरना ऑर्गेनिक फूड भी काम नहीं करेगा। मैं आपको एक बात साफ नहीं बताऊं, कर। क्योंकि फूड Exactly. को आपका शरीर डाइजेस्ट करता है, असिमिलेट करता है उसकी स्ट्रेंथ के ऊपर। अगर उसके पास स्ट्रेंथ नहीं होगी तो आप कितना ही कुछ उसको दे दीजिए वो कुछ भी नहीं कर पाएगा, इसीलिए कुंभक जरूरी है। ऑर्गेनिक फूड बनाना, ऑर्गेनिक की मूवमेंट की तरफ में जाना, ये बहुत जरूरी है, इंपॉर्टेंट है, मगर उससे भी जरूरी है कि पहले शरीर को उसकी क्षमता तो दे दो। बिल्कुल, आई एग्री स्वामी जी, मैं बिल्कुल आपसे एग्री हूँ और हाँ, मैं बिल्कुल तैयार हूँ उसके लिए। अब दूसरी बात, क्या आप सीख के सिखा सकते हैं? हमारा ये जो है ना, ये कि एक प्रॉब्लम को एड्रेस, जो हम लोग कुंभक को डिजाइन करते हैं ना, कस्टमाइज करते हैं, वो प्रॉब्लम के हिसाब से करते हैं, इसीलिए हर एक के लिए ये ना एक अलग तरीके से कस्टमाइज होता है। क्या कस्टमाइजेशन सीखा जा सकता है? अभी थोड़ा मुश्किल है, मुझे अभी तक कोई मिला नहीं जो कि इसको मतलब समझने में और उसको सीखने के लायक भी है, मगर आई एम ट्राइंग टू क्रिएट सम काइंड ऑफ अ स्टैंडर्ड जिसको आगे चल के हम सिखाएंगे। अभी आप क्या कर सकते हैं, हमारे साथ में जुड़ सकते हैं, हमारे साथ में जुड़ के ऐसा हो सकता है कि हम आपके लिए कुछ क्रिएट कर सकें जो कि आप लोगों को सिखा सकें, अभी ऐसा हो सकता है। बट टू इट्स डेप्थ, टू इट्स कोर, इट विल टेक अ लिटिल टाइम। यस, वी ऑल्सो वॉन्ट
इसका हम कोर्स या करिकुलम इस तरीके से बेशक से कैसा भी हो हम उसको डिज़ाइन करके, क्योंकि इसमें एक फैक्टर तो ये है कि कुंभक का नॉलेज, लेकिन इसका दूसरा फैक्टर जो सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर है वो है आपका परसेप्शन को बढ़ाना। एज अ पर्सन अगर आप अपने आप को सेंसिटाइज कर सकें डीपर एस्पेक्ट ऑफ लाइफ को समझने के लिए तो आप कुंभक को समझ सकते। उसके लिए दो तरीके से काम करना पड़ेगा, कुंभक नॉलेज बेस क्रिएट करना पड़ेगा, दूसरा हमारे को साधनाएं क्रिएट करनी पड़ेंगी जिससे कि ये परसेप्टिव स्ट्रेंथ ह्यूमन का बढ़े। वी कैन डू दैट बट एट प्रेजेंट वी आर टू बिजी इन ट्राइंग टू टेक कुंभक टू द वर्ल्ड, है ना। आप जैसे लोग अगर जुड़ेंगे ऑब्वियसली हमको बहुत हेल्प मिलेगा एंड वी कैन थिंक अबाउट मोर थिंग्स। थैंक यू सर। सो आई विल हैव टू लीव। तो एक देखिए एक और बात मैं आपको बताता हूँ कि आप कितना भी कुछ कर लीजिए सारा गूगल भी दिमाग में भर लेंगे ना तो भी आप ठीक नहीं होंगे। इफ यू जस्ट डू द राइट थिंग, वर्क अपॉन द बॉडी, डू अ लिटिल लिटिल प्रैक्टिस, कुंभक करेंगे तो निश्चित ही आप ठीक होंगे। आप सभी की लाइफ बहुत हेल्दी हो, बहुत हैप्पी, ऐसी हमारी शुभकामना। थैंक यू सो मच स्वामी जी। And to all the participants, we've tried our level best with the limited time to answer all the questions. अभी भी आपका कोई questions अगर रह गया है तो आप Ashwini, can you share my number so that if anybody wants to ask, they can give me a call and I will be able to answer those questions. And if it's not within me, I will ask Swamiji and get back to you on the same. You can also write in the webinar group and our team is going to answer all your questions. Jo bhi aapko doubts hai, aap clarify kar sakte ho. Thank you so much once again. Good night. Stay well. Stay happy. Signing off, Rajshram.